अपना फोन साइलेंट करें। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to HU Live. I'm Sabaha Khan and I work as an event manager. As the number of cases of COVID-19 increases, so do the mental health issues. Today, we will discuss about mental health issues and coping during COVID-19. I'm live from Hijweli University with a great company of people. I would like to introduce our guest, Dr. Muhammad Asir Ajmal. He is one of the most famous psychologists in Pakistan. He is also Dean of Faculty of Arts and Social Sciences. Next, Dr. Amna Mawzam. She is the Head of Department of International Research Center and Associate Professor of Psychology. Next, Dr. Lubna Shakir. She is the Head of Department of HU Faculty of Pharmacy and Faculty of Allied Health Sciences. Now, I would like to introduce Professor Dr. Muhammad Khalid Parvez. He is the rector of Hijweli University. Sir, we are honored with your presence. University is flourishing day and night with his wise leadership. I would like to request Professor Dr. Khalid Parvez to share his personal experience how you are handling COVID-19 in these days. Please, sir, Professor Dr. Khalid Parvez. Bismillahirrahmanirrahim. I am Dr. Khalid Parvez, Rector of Hijweli University. On behalf of Honorable Chairman, Board of Governors, and on my personal behalf, I am extremely thankful to Professor Dr. Asir Ajmal and Dr. Amna Mawzam Sahiba. I became aware to the mental health in 1982 while I was student of Southampton University. First time I recognized that mental health is something different than the physical health. A person may be physically healthy, but may not be mentally healthy. And if the person is mentally healthy, it is definite that Dr. Asir Ajmal may bear with me that if the person is mentally healthy, it's definite that he is physically healthy as well. But the inverse is not true. How the question is that how I am maintaining mental health and how I am facing this COVID-19. So it's a surprise that since 18th March, I am living an isolated life. So we are two in our house. I and my wife is there and no one is else. We have just separated us from our servants. Just one servant is there. She comes for 3 hours in the house, do the necessary job and leave the house. And all the other day and night, we both are living there. Some of our family members, and the Hijweli University, they are helping us to live in this life. So they, with the help of them, so I am surviving and I am facing this problem. So what I do is in the house, so I get up early in the morning, same as usual, at 5 o'clock. Now if you think that you are living 24 hours in the house and you get up at 5 o'clock early in the morning, so it's a little bit strange. That it's my usual routine. I get up at 5 o'clock, I finish all my house jobs, and then at 9 o'clock, I sit on my desk where I am sitting now and start working till up to 5 o'clock. I do work. What type of the work is the office work, university work? I read the thesis, research of my students, and all other type of reading I do here on this desk where I am sitting at this point. And 5 to 6, I go for a walk within the house, not out of the house.
So I do small exercises, walks, and 6 to 7 is the dinner time and the prayer break. And then after 7 to 9, I watch the some talk shows and news headings as well. So it's exactly the same life which I was doing before that. So I am doing this one, or I am happy. I am mentally happy, and I am physically okay. I am thankful to all those who have guided me to live this life, and especially the psychologist. And from there, I learned how to keep you mentally happy. Thank you very much. Allah Hafiz. Thank you, sir. Some of us are worrying about the future, and few of us feel distress and anxiety. Some are experiencing depression. Today we have mental health specialists with us, and they will answer your questions. If you have any question regarding mental health, then contact us during this session. Contact us on 0320-8-0078 or 0320-4-0078. We will try to answer your questions. डॉक्टर आमना मौजूम, मेरा आपसे क्वेश्चन है. इस वक्त जैसे कि सिचुएशन हम सबके सामने है कोविड-19 की वजह से, जो जो स्ट्रेस है, डिस्ट्रेस है, ये सब कौन से इश्यूज हैं? इस वक्त कौन से ऐसे इश्यूज हैं जो आपको सबसे ज्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं? Okay, thank you so much, Sabahat. Before I formally begin, I would like to thank you and Professor Dr. Khalid Pervez, Lubna, and your whole team for arranging this wonderful session and counting me in for that. So basically, when this current pandemic wave started, the general community was going through a lot of psychological pressure and imbalances. So from the platform of Lahore College for Women University, in venture with International Young Psychologist Society, जिसको हमारे अपने ही बच्चे लीड कर रहे थे, वी लॉन्च्ड एन ऑनलाइन काउंसलिंग सर्विसेज इन द लाइट ऑफ स्प्रेड ऑफ दैट कोविड-19, और हमने इसके ऊपर काम करना शुरू किया. सो द प्राइम ऑब्जेक्टिव बिहाइंड दैट प्रोजेक्ट वाज टू हेल्प द जनरल कम्युनिटी इन अ वेरी स्मॉलर स्केल, बट जेन्युइनली वो हमें देखा कि ऐसा रिस्पॉन्स आया कि वो काफी ज्यादा उसका स्केल बड़ा हो गया, और हमारी जो टारगेट थी वो स्टूडेंट से बढ़कर जनरल पॉपुलेशन होगी. और हमने बहुत सारे पेशेंट्स देखे जो एंग्जायटी और स्ट्रेस एक्सपीरियंस कर रहे थे, जो बहुत सारे प्रेशर्स और मेंटल हेल्थ इश्यूज जो है वो फेस कर रहे थे. तो हमारा बेसिक जो ऑब्जेक्टिव था वो हम कोरोना फैसिलिटेशन चाह रहे थे कि ब्रीफ करें लोगों को अबाउट द कोरोना एंड प्रिकॉशंस, और काउंसलिंग दे उन्हें जो क्वारंटाइन में है पेशेंट्स और केयर गिवर्स को, स्ट्रेस के साथ डील करना सिखाएं, एंग्जाइटी डिप्रेशन के साथ टिप्स दें, और उसके हम साइको सोशल जो एस्पेक्ट्स हैं हम उनको बेसिकली कवर करना चाह रहे थे. इंटरेस्टिंगली मैंने जो अपनी इस एक्टिविटी में जो भी अल्लाह ताला ने हमें जो है वो तौफीक दी और हमने लोगों को सर्व किया, हमने 25 मार्च से अब तक 1340 कॉल्स रिसीव की, और उनके हमने अप्रोप्रिएट रेफरल्स किए. अभी हमारी इनफॉर्मल चैट में भी मैं डॉक्टर साहब से बात करी कि डॉक्टर आसिफ से कि सीबीटी की जरूरत है, हमें आपकी एक्सपर्टीज चाहिए होंगी, बिकॉज आई फाइंड कि उनसे अच्छी कोई नहीं कर सकता. या हमें और भी जहाँ जहाँ लगा हमने डिफरेंट लोगों को केसेस रेफर किए, क्योंकि हम काउंसलिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे, हम एज क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट काम नहीं कर रहे थे. एंड देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड अ काउंसलर, और ये हमें इस फोरम से बच्चों को बताने की भी जरूरत है. जब आप थेरेप्यूटिक इंटरवेंशंस की तरफ जा रहे हैं तो आपको प्रॉपर सर्टिफाइड क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट चाहिए. हर साइकोलॉजिस्ट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट नहीं है. तो हमने जो इश्यूज देखे जनरली, उसमें एक तो मैं बताना चाहूंगी कि जेंडर के हवाले से हमारे पास सबसे ज्यादा कॉज जो थी वो मेल जेंडर की तरफ से आई, और यंग जो एडोलेसेंट्स थे उनकी हमें बहुत कॉल्स आई, टीनेजर्स के इश्यूज उनकी मदर्स के थ्रू हम तक पहुंचे, और जो एडल्ट मेल थे उनका जो सबसे ज्यादा पर्सपेक्टिव था वो फाइनेंशियल इश्यूज के हवाले से था. तो मैं सम अप करूंगी कि हमें फिजिकल इम्पैक्ट देखने को मिला कोरोना वायरस का, हमें साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट देखने को मिला, हमें सोशल इम्पैक्ट देखने को मिला, और हमें फाइनेंशियल इम्पैक्ट देखने को मिला. तो ये चार मीन्स मैं समझती हूँ कैटेगरीज हैं जिसके अंडर हम उनके सिम्टम्स या उनके इश्यूज को जो है वो समराइज कर सकते हैं. लाइक फिजिकल इम्पैक्ट में जो बहुत ज्यादा कॉमन चीजें हमें देखने को मिली वो डिस्टर्ब स्लीप पैटर्न्स थे, लोगों को मसल स्टिफनेस और टेंशन, क्योंकि वो सब डॉक्टर खालिद की तरह हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो नहीं कर रहे थे कि आप सुबह उठें, आप टाइम पर अपना ब्रश करें, तैयार हों, ड्रेसअप हों, और आप अपना काम शुरू कर दें, और फिर आप एक ब्रेक लें और आप खाना खाएं और आप
नॉर्मल एक्टिविटीज करें, उनके स्लीप पैटर्न्स डिस्टर्ब थे, उनकी लाइफ का कैजुअल डिस्टर्ब था, उसकी वजह से उनको डिफरेंट तरह के जो है ना वो रेस्ट के भी इश्यूज आ रहे थे, फिर उनके स्टमिक अपसेट किए, क्योंकि अगर आप रात को सारी रात जागेंगे और दिन में आप सुबह जो है वो कोई 2 बजे उठेंगे तो आपके स्टमिक के रिफ्लक्सेस भी आपको जहरी बातें तंग करेंगे। इस साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट में एक तो फियर ऑफ जो है वो कोरोना बहुत हाई था, हम सब में है, हम एडमिट करते हैं कि इट्स अ डिजीज जिसकी वजह से खौफ फैला, लेकिन वो किस एक्सटेंट तक हो कि वो आपका कोई फोबिया ना बन जाए, दैट नीड टू बी सॉर्टेड आउट। फिर एंगर इश्यूज बहुत थे, घरों में लोग रह रहे थे, वो लोग जिन्होंने कभी बहुत लंबे टाइम के लिए ऑफिस में इंटरेक्ट नहीं किया होता, जब उन्हें सारा सारा दिन साथ रहना पड़ता है तो पता चलता है कि आपके डिफरेंसेस तो काफी ज्यादा हैं और दे नीड टू बी सॉर्टेड आउट। तो हस्बैंड एंड वाइफ इश्यूज हमने देखे, पेरेंट्स के और बच्चों के हमने इश्यूज देखे। दो में माइनर आपको बातें माइनर सी सिर्फ आपको मैं केस का एक टच देना चाह रही हूँ कि एक बच्चे का डिप्रेशन का केस आया जिसको तकरीबन लास्ट 4 to 5 years से बड़ा हाई अचीवर बच्चा था, उसको डिप्रेशन था, लेकिन वो उसके पेरेंट्स को उस वक्त पता चला जिस वक्त वो बच्चा जो था उनके सामने 24 आवर्स घर पे था, क्योंकि वो इतना स्टडीज में बिजी था कि उनको पता ही नहीं चला कि वो कितना सिवियरली डिप्रेस्ड है। उसका वेट भी लूज हो रहा था, उसको भूख भी नहीं लग रही थी, वो सारी रात जागता रहता था, उसको क्राइंग स्पेल्स पड़ते थे, लेकिन वो समझते थे कि एकेडमिक प्रेशर है सिर्फ। इसी तरह एक बच्ची थी, उसका तो जेंडर डिस्फोरिया का केस था, जो कि उसकी मदर को उस वक्त पता चला जब उन्होंने उस बच्ची के साथ टाइम स्पेंड किया और वो बहुत परेशान हुई और वो मेरे पास उसकी फिजिकल सिम्टम्स लेकर आई, बट व्हेन आई प्रोब्ड इनटू इट आई केम टू नो दैट देयर इज समथिंग एल्स गोइंग ऑन। फिर इसी तरह इसका साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि आइसोलेशन जो है वो ह्यूमन बीइंग के लिए बड़ी किलिंग होती है, और आपको पता है कि जब आप अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट कर देते हैं सोशल एक्टिविटीज से तो सोशल सपोर्ट भी आपकी कम हो जाती है, एडजस्टमेंट इश्यूज भी आ रहे होते हैं, और मीडिया जितना ज्यादा उसको हाईलाइट दे रहा होता है वो हमें लग रहा होता है सब आज रात को ही हो जाएगा शायद, सो दैट सोशल इम्पैक्ट इज ऑल्सो वेरी वेरी स्ट्रांग। एंड नेवर द लेस द फाइनेंशियल इम्पैक्ट इज प्रोबेबली अबव ऑल, क्योंकि मुझे लगता है लोगों के फैमिली एक्सपेंस इंक्रीज हुए बिकॉज ऑफ बाइंग सर्टन यू नो डिसइंफेक्टेंट्स और इस तरह की चीजें, फिर घरों में ग्रॉसरी स्टॉक करनी लोगों ने कि पता नहीं क्या होने वाला है, क्योस था, तो फाइनेंशियल ट्रबल्स लोगों के इसलिए भी इंक्रीज हुए, प्लस लोगों की सैलरीज डिडक्ट होना शुरू हो गई, उनकी एक्स्ट्रा इनकम्स बंद हो गई, जो हमारे पाकिस्तान में आपको पता है एक बहुत बड़ा तबका है जो डेली 1.25 डॉलर हमारी आपको पता है एवरेज इनकम है, और यहाँ पे वो लोगों की डेली वेजेस की और जो हमारे ये छाबड़ी वाले और इस तरह के जो लोग होते हैं जो रोज का रोज खाते हैं उन बेचारों का सारा इनकम बंद हो गया और लोगों की जॉब्स टेक पे लग गई जो कॉन्ट्रैक्ट पे विजिटिंग पे काम करते थे, सो दे वर अलॉट टू टॉक अबाउट द फाइनेंशियल इम्पैक्ट एज वेल। तो इन सब चीज़ों ने मिलकर डेफिनेटली लोगों को डिस्टर्ब किया एंड दे स्टार्टेड सीकिंग फॉर काउंसलिंग और मेंटल हेल्थ की, जैसे डॉक्टर खाल साहब ने बात की कि उन्होंने जब साउथ हैम्पटन में थे तो पहली दफा कहीं 70s में उसके बारे में सुना, बहुत से लोगों ने इस 20वीं सेंचुरी में पहली दफा इसके बारे में अब इस कोविड के बाद सुना है, क्योंकि लोग रियली डोंट बिलीव कि जी कोई स्ट्रेस भी कोई चीज़ होती है, सो दिस वॉज द हाई टाइम कि पीपल रियली डिड एक्सपीरियंस सच काइंड ऑफ सिम्टम्स। तो बाकी इंशाल्लाह इस पर हम आगे बात करते रहते हैं। डॉक्टर आसिफ, जैसे कि हमें पता चला इस वक्त बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जो लोगों ने फेस किए हैं, जैसे कुछ लोगों की जॉब चली गई, जैसे डॉक्टर अमना ने एक केस के बारे में बताया कि वो एक बच्चे को 24 आवर्स घर रहना पड़ा था तो वो डिप्रेस्ड हो गया था और यहाँ पे तो लॉकडाउन हो गया, इसका मतलब डिप्रेशन के बहुत सारे केसेस हो गए, तो सर ऐसी सिचुएशन के साथ किस तरह डील किया जा सकता है? देखिए, पहली बात तो यह है कि सिचुएशन कुछ भी हो, आई वुड से कि जब ये वायरस नहीं था तो क्या लोगों को डिप्रेशन नहीं था? आई वुड से कि जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि एक बच्चा जो है जो बहुत पहले से डिप्रेस्ड है, वो इस वायरस के पेंडेमिक में डिटेक्ट हुआ उसका डिप्रेशन बिकॉज द पेरेंट्स वर देयर। सिमिलरली जेंडर डिस्फोरिया जो है वो कोरोना वायरस ने तो नहीं क्रिएट किया ना, वो भी मौजूद था केस, तो वो पेरेंट्स ने पेरेंट्स को पता चला कि भाई ये बच्ची का ही मसला। सो आई वुड से कि कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत सामने आई हैं, जैसे हमने देखा है कि माहौल जैसे बहुत बेहतर हो गया, गाड़ियाँ चलनी कम शुरू हो गई, और बहुत सी चीज़ें हुई। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि लोगों में भी डिफरेंसेस बहुत होते हैं। कुछ लोग नेचुरली इंट्रोवर्ट, जो ज़्यादा मेल जोल पसंद नहीं करते, जो ज्यादा टाइम अपनी फैमिली के साथ या अपनी किताबों के साथ या आइसोलेटेड रहना पसंद करते हैं, तो उनके लिए दिस पेंडेमिक वॉज अ हेवन सेंट
कि जनाब खासतौर पे अगर फाइनेंशियल इश्यूज उन्होंने फेस नहीं किया, तो ये हुआ कि जी तनख्वाह मिल रही है, घर बैठे हुए हैं, घर से काम कर रहे हैं, कंप्यूटर के जरिए या फोन के जरिए लोगों से रब्ता कर रहे हैं। और हमारी मिलेनियल जनरेशन तो है ही बहुत ज्यादा इस तरह की ऑलरेडी। इट इज अ वेरी वेरी, जैसे वो कहते हैं ना, काउच पोटेटो जनरेशन है, जो एक स्क्रीन से दूसरी पे चली जाती है, लैपटॉप से फोन पे, फोन से लैपटॉप पे, फिर टीवी स्क्रीन पे, टीवी स्क्रीन पे, फिर एक्सबॉक्स पे कोई गेम्स खेल के, फिर वीडियो। तो वो कॉन्स्टेंटली जो है उन लोगों के लिए तो ये कि हेवन सेंट थी। मैं समझता हूँ उन बच्चों के लिए हमारा चैलेंज ये है कि उनके लिए थोड़ी सी कोई फिजिकल आउटिंग करा दें इस पेंडेमिक के दौरान, क्योंकि पहले वो स्कूल उन्हें जाना पड़ता, अब तो वो स्कूल भी नहीं जा रहे। सो एक तो इंट्रोवर्ट्स जो हैं दे हैव बिन एक्चुअली मच हैप्पियर, सो दैट इज वन थिंग आई वांटेड टू पॉइंट आउट। दूसरी जो चीज है ना, वो हमें एक और चीज समझनी है, वो भी पेंडेमिक ने हमारे सामने नुमाया कर दिए, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, और वो ये है कि कुछ चीजों पे लाइफ में हमें कंट्रोल होता है और कुछ चीजों पे लाइफ में हमारा कंट्रोल नहीं होता। एंड व्हेन वी मेक दैट डिस्टिंक्शन कि कौन सी चीजें हैं जिन पे हमारा कंट्रोल नहीं है और उनके बारे में परेशानी सिर्फ डिप्रेशन और स्ट्रेस और एंजाइटी कॉज कर सकती है, और जिन चीजों पे हमारा कंट्रोल है उन चीजों के बारे में सोचना जो है वो एक्चुअली प्रैक्टिकल है, इट इज हेल्दी एंड इट हेल्प्स अस। अब मैं घर बैठा परेशान होता रहूं कि हाय कोरोना कब मुझे आके लगेगा और कब किसी को आके तकलीफ देगा और क्यों कब जाएगा और कब आएगा और क्या होगा, तो आई विल बी अ रैक। येट इफ आई से लाइक एवरीथिंग एल्स दैट आई लीव व्हाट विल हैपन टू गॉड, बिकॉज मेरे हाथ में नहीं है। हाँ, मेरे हाथ में ये है कि हाउ डू आई प्रिपेयर फॉर माई ऑनलाइन लेक्चर्स एंड हाउ डू आई प्रिपेयर फॉर दिस पर्टिकुलर टॉक, और हाउ डू आई इंटरेक्ट विद माई फैमिली हु इज स्टक विद मी, हाउ डू आई इंटरेक्ट विद माई चिल्ड्रेन, विद माई रिलेटिव्स, हाउ डू आई इंटरेक्ट विद माई नेबर्स, जिनके साथ अब मुझे सोशल डिस्टेंसिंग भी रखनी पड़ रही है, लेकिन आई नीड टू यू नो कीप वॉच एंड बी केयर फॉर माई कम्युनिटी। सो आई वुड से कि जैसे डॉक्टर साहबा ने कहा कि बहुत सारी चीजें जो हैं वो मौजूद थी पहले, वायरस ने कॉज नहीं की, बट दे केम टू लाइट। ओके, थैंक यू सो मच सर। मैं अपने व्यूअर्स से कहना चाहूंगी कि अगर आप कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं। आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन पे ऐड कर सकते हैं। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट डॉक्टर लुबना टू ब्रीफली इंट्रोड्यूस द स्पेसिफिक इश्यूज व्हिच मेडिकल स्टूडेंट्स आर कमिंग अक्रॉस इन करंट कोविड-19 पेंडेमिक। डॉक्टर लुबना। थैंक यू स्पाहत, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। First of all, I would like to thanks the university management and the event organizers for providing me this opportunity to represent the problems of my students. And especially, I would like to say thanks to the Dr. Asir Ajmal and Dr. Amna. Thank you so much for being here. Ma'am, our students, because being medical students, they are the frontline fighters. Because they comes and interact with the patients, because many of my students are working at pharmacies and hospital pharmacies, and they are having internships in the hospitals, and they are having a direct contact with the COVID patients. So their stress level, their anxiety level is far different from others. So there are two types of the students, ones who are serving in the society. I will definitely highlight their points and their fears and their concerns. And some of the points and the problems which were reported to me by my students that I would like to share. So first of all, I would like to share the problem of my student. One of my students sent me a question and she said, ma'am, we have so much fear ki humne ye kaam jama karana hai. मतलब एक पहले टीचर्स के साथ उनका फिजिकल कांटेक्ट था, वो जाते थे टीचर से गाइडलाइन लेनी, अभी भी वो ले रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि इस वक्त सबमिशन टाइम में, जैसे टर्म पेपर की सबमिशन गुजरी अभी रिसेंटली हमारी, तो उनका फियर लेवल बहुत ज्यादा है। उन्हें जमा कराने से पहले इतना खौफ होता है कि शायद दे आर डूइंग रॉन्ग और द टीचर विल एक्सेप्ट इट और नॉट, और आइदर टीचर विल ग्रेड इट गुड और नॉट। तो वो फियर लेवल ऑफ द सबमिशन इज वेरी हाई। इसको आप कैसे मैम गाइड कर सकते हैं स्टूडेंट्स को जिनको ये प्रॉब्लम आ रहा है? डॉक्टर आमना, काइंडली एडवाइस मी रिगार्डिंग दिस।
आपका क्वेश्चन ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको असाइनमेंट सबमिट कराते हुए स्पेसिफिकली इस वक्त मेंटोरिंग की जरूरत होती है और उन्हें एग्जाइटी होती है कि अगर टीचर ने लास्ट मोमेंट पे नहीं देखा तो कुछ गलत हो जाएगा एंड समथिंग लाइक दैट। अब इस वक्त थोड़ा सा देखें, हमें अपना हमारे ये रूटीन तो वही चल रही है कि जी थीसिस सबमिट भी हो रहे हैं, ऑनलाइन हो रहे हैं, इवन डिफेंस भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, तो स्टूडेंट के मेंटोरिंग भी जाहिर है हमें ऑनलाइन करनी पड़ेगी। मैं ये समझती हूँ कि थोड़ा सा जो भी सुपरवाइजर्स हैं उनको अपना एक स्केड्यूल जैसा वो यूनिवर्सिटी में फॉलो करते थे कि थीसिस के स्टूडेंट्स के लिए या इंटर्नशिप के स्टूडेंट्स के लिए उन्होंने सर्टेन आवर्स रखे होते थे जिसमें वो उनको मेंटोरिंग दिया करते थे और उनके काम देखा करते थे। मैंने तो मैं आपको अपनी एग्जांपल शेयर कर सकती हूँ और मैं आपको अपनी एक दो कॉलीग्स की कर सकती हूँ जिनको मैंने देखा है कि वो किस तरीके से स्टूडेंट्स के साथ डील कर रही हैं। मैं तो ये करती हूँ कि मैं जब एक ड्राफ्ट मुझे ईमेल पर आता है और मेरी क्यूरीज होती हैं कि भाई ये सब कुछ कैसे किया, तो मैं उस पर एक स्टूडेंट के साथ 20 मिनट्स की जूम मीटिंग कर लेती हूँ। 20 मिनट्स में ये फायदा होता है, एक तो स्टूडेंट आपको देख लेते हैं कि टीचर आपका काम देख रहा है और आपको गाइड कर रहा है, थोड़ा सा उसको साइकोलॉजिकल सपोर्ट मिल जाता है। वैसे आपने ईमेल पे भी चेक करके उसे ही भेजना है, लेकिन उसने देखा नहीं कि आप उसका काम देख रहे हो, तो उसको शायद थोड़ी तसल्ली नहीं होती। और देर एंड देन मैं साथ साथ देखती जाती हूँ और साथ साथ उनसे पूछती भी जाती हूँ ये चीज आपने ऐसे की क्यों, ऐसे क्यों की। तो ये होता है कि मोस्टली वो 20 मिनट्स की बजाय कई दफा 10, 12 या 15 मिनट्स में भी ना वो, क्योंकि मैंने पहले ड्राफ्ट को देखा होता है तो वो बातचीत हो जाती है। तो मैं मोस्टली 1 आवर रखती हूँ और उसके अंदर मैं अपने 5 या 6 स्टूडेंट्स जो हैं उनको बहुत आराम से जो है वो मैं गाइड कर देती हूँ। जबकि मैं यूनिवर्सिटी में समझती हूँ कि जब मेरे पास इंटर्नशिप के या थीसिस के स्टूडेंट्स आते थे तो वो 2-3 घंटे ले जाते थे मेरे, तो ऑनलाइन मुझे लगता है कि वो हम ब्रीफ रखते हैं और जूम मीटिंग का पता होता है 40 मिनट्स बाद हमारी बंद हो जानी है, तो हम तो थोड़ा सा क्विक उसको कर रहे होते हैं ना कि ये टाइम को अलॉट करके। तो थोड़ा सा मुझे लगता है टीचर्स को भी एक एक्स्ट्रा माइल जाना पड़ेगा कि आप स्टूडेंट्स के साथ जूम पर वो मीटिंग कर लें, चाहे वो क्लासरूम में तो हमने ऑनलाइन क्लासेस तो लेनी है, लेकिन थीसिस के स्टूडेंट्स को भी थोड़ी ये एक फील चली जाए कि आप उनके साथ 1-to-1 उनका काम डिस्कस करें जहाँ जहाँ पे जरूरत होती है। मैंने बल्कि SPSS का काम भी इसी तरह स्टूडेंट्स को कराया है कि वो जूम पर ही स्क्रीन शेयर करके कुछ अगर उनको स्टैट्स में हेल्प करने की जरूरत थी तो उनको बता दिया भैया यहाँ से ऐसे होगा, मीडिएशन ऐसे होगी। तो आई थिंक इसको हम बड़े आराम से जो है वो डील कर सकते हैं इस तरीके से। थैंक यू सो मच मैम फॉर एडवाइजिंग, इट इज रियली अ गुड पीस ऑफ एडवाइस। डेफिनेटली हमारे टीचर्स भी इसको इंशाल्लाह इंप्लीमेंट करेंगे और स्टूडेंट्स भी लर्न करेंगे। तो डेफिनेटली देयर वाज अ फियर ऑफ द सबमिशन जो मुझे मतलब के स्टूडेंट्स ने कहा कि उनका फियर ऑफ द सबमिशन है। अच्छा, एक स्टूडेंट मुझसे क्वेश्चन कर रहा था, वो कहते कि मैम सेंसिटिविटी लेवल बहुत ज्यादा बढ़ गया और ओवर थिंकिंग बहुत ज्यादा है। मतलब हम लोग पहले एक फ्री माइंड बैठ सकते थे, लेकिन अब हम जब भी कभी फ्री माइंड बैठे हुए हैं तब भी ओवर थिंकिंग है, एक ही चीज के लिए बार बार थिंकिंग आई जा रही आई जा रही। तो मैम इसमें मैं डॉक्टर आसिर अजमल से काइंडली रिक्वेस्ट करूंगी इफ ही कैन आंसर के ओवर थिंकिंग इज इट डिप्रेशन और इट इज एंजाइटी, मतलब ये क्या है? एक ओवर थिंकिंग है, एक बच्चा उसी में से गुजर रहा है, तो क्या ये डिप्रेशन की तरफ जा रहा है या सिंपल एंजाइटी है या स्ट्रेस डेल इट इज स्ट्रेस एंड दैट विल रिलीफ बाय द डेज, या डिप्रेशन है तो क्या इसमें किया जा सकता है? तो काइंडली एडवाइस माय दिस स्टूडेंट। जी देखिए, मेरी बुनियादी अप्रोच जो है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ है फ्रॉम द मेडिकल मॉडल, और मेरी कोशिश ये होती है कि हालात के मुताबिक जो है वो एक सिचुएशन को इंटरप्रेट किया जाए। तो इस वक्त वाकई अगर आप सोचें तो ये एक बहुत बड़ा क्राइसिस है। आई एम 58 ईयर्स ओल्ड एंड आई हैव नेवर seen anything like this, never experienced anything like this ever. तो मैंने पाकिस्तान जो है टूटते हुए देखा 1971 में, आई वॉज 9 years old, और पाकिस्तान की जो आबादी थी उसकी अक्सरियत जो है वो वॉकआउट कर गई कि जी हम तो बांग्लादेश बना रहे हैं, आप लोग अपना संभालें इसे। वो भी मैंने देखा, मैंने जंगें देखी दो, इंडिया और पाकिस्तान की, जब हम ब्लैक आउट किया करते थे, रात को लाइटें ऑफ कर देते थे कि कहीं इंडिया के जहाज जो हैं वो हम पे गोले ना मारे। लेकिन दिस इज समथिंग दैट इज अफेक्टिंग एवरीबडी, इससे इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, अमरीका, इंग्लैंड। पहले तो ये था ना कि मसलन ये था कि जी फाइनेंशियल इशूज कुछ हो रहे थे तो हमने कहा चलो जी इंग्लैंड मूव कर जाते, and I lived in England for 7 years and I trained as a clinical psychologist. Ab ye tha ki ji okay I'm a British citizen lekin ab England bhi nahi bhag sakta. To is kisam ki wo ek situation thi where
यू नो है, सो इट इज अ वेरी सीरियस सिचुएशन. इसमें हम जो कर रहे हैं वो ओवर थिंकिंग नहीं है, मतलब अगर ओवर थिंकिंग है भी तो इट्स अ नॉर्मल रिस्पॉन्स. हमें अपनी हर रिस्पॉन्स को पैथोलोजाइज नहीं करना, मेडिकलाइज नहीं करना. हमने देखना है कि यार ये दिस इज नेचुरल. देखिए अगर आपके एक ऐसी सिचुएशन है कि आप लोगों से हाथ नहीं मिला सकते, आप लोगों से गले नहीं मिल सकते, आप मैं आप एक और सिचुएशन है जिसपे मैं आपको अलर्ट करना चाहता हूँ. आप यंग लोग जो हैं ऑफिस में आके बैठे हुए हैं, यू नीड टू बी वेरी केयरफुल फॉर योर एल्डरली. ये मैंने खुद मेरे कुछ कॉलीग्स के साथ हुआ है कि वो दफ्तर जाते रहे और मीटिंगें करते रहे वहां बैठ के, और उसके बाद हुआ क्या है कि जी वालिद साहब इंतकाल कर गए, हुआ क्या है जी आज मेरी खुशदामन सास इंतकाल कर गए. आज मैं हैरान गए यार, इन अ रो दीज पीपल जस्ट पास्ड अवे. और मैंने उनसे पूछा कि जी क्या हुआ, कि जी वो वायरस. सो और बंदा जो है वो अफसोस तो कर रहा है और ये कह भी नहीं सकता कि जी आपकी वजह से ही होगा. दैट्स थिंक अबाउट इट, ये कितना बड़ा एक क्राइसिस है कि यू लूज योर पेरेंट बिकॉज ऑफ योर स्टुपिडिटी एंड देयर इज नो अदर वर्ड फॉर इट. तो इसलिए या नेग्लिजेंस, एंड आई वुड से इट इज क्रिमिनल नेग्लिजेंस. तो आप लोगों को बहुत ज्यादा मोहतात होना चाहिए, इतने डेयर डेविल ना बने, बहादुर ना बने, या नौकरी की खातिर जो है वो अपने पेरेंट्स की लाइव्स को, अपने एल्डरली ग्रैंड पेरेंट्स की लाइव्स को थ्रेटन मत करें. आई वुड अर्ज ऑल स्टूडेंट्स, ऑल फैकल्टी टू बी वेरी वेरी विजिलेंट. क्योंकि देखें जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि जी फियर है और फियर की वजह से बहुत ज्यादा स्ट्रेस है, लेकिन क्या ये फियर नेचुरल नहीं है? क्या ये फियर हमें प्रोटेक्ट नहीं कर रहा? फूल हार्डीनेस जो हमें सड़कों पे नजर आ रही है, जो जहालत हमें नजर आ रही है, जिस तरह लोग सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो नहीं कर रहे, मास्क नहीं पहन रहे, लीडरशिप की स्टुपिडिटी नजर आ रही है कि जी सारे शहर ने मास्क पहने हुए और हमारे लीडर्स जो है वो मास्क उतार के पता नहीं क्या कर रहे हैं. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि दीज आर एक्सेप्शनल टाइम्स, ये बहुत खौफनाक वक्त हैं, और इसमें थोड़ा बहुत खौफ ज़दा होना, कम अज कम थोड़ा बहुत खौफ ज़दा होना नॉर्मल चीज है. ओवर थिंकिंग करना नॉर्मल चीज है, ये कोई इतनी बुरी बात नहीं है. प्लीज इसको समझें कि दीज आर डेंजरस टाइम्स एंड वी नीड टू बी अवेयर ऑफ दैट डेंजर. डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात में एक बात ऐड करना चाहूंगी क्योंकि वो इसके साथ ही रिलेट कर सकती है. शायद आइसोलेशन में उसकी कोई वैल्यू ना हो. अब ये जिस वक्त ये सब कुछ हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, एग्जाइटी भी है, ओवर थिंकिंग भी है और मेंटल बर्डन भी है, सिर्फ एक चीज है जो हम कर सकते हैं कि हम मेंटल रिफ्रेमिंग कर सकते हैं. लाइक फॉर इंस्टेंस, जैसे जो हमें इमोशन स्ट्रेस दे रहा है या हम उसको हम एक डिफरेंट वे में, आम अल्फाज में कह सकते हैं कि सोचा जा सकता है. जैसे अब हम ट्रैफिक में फंसे होते हैं तो कई दफा कहते हैं कि क्या मुसीबत है, हमारे ही घर ऐसी जगह पे है कि यहीं पे ट्रैफिक बंद रहती है, यहाँ या हॉरेबल है ये एरिया. तो हम उसको थोड़ा सा उसी तरह कोरोना के लिए भी, अगर हमें लगता है कि क्या भैया हमें ही होना था या इसी सदी में होना था, पिछलों को भी हो सकता था, समथिंग लाइक दैट, तो उसको बस आप उस थॉट को हम रीफ्रेम कर सकते हैं जो कि शायद मेरा ख्याल है कि आपकी उस टाइम पर जो आपको प्रॉब्लम दे रही है या उस टाइम पर आपको जो इफेक्ट करी है, तो वो रीफ्रेमिंग शायद आपको हेल्प करेगी वो मोमेंट लिव करने में बेहतर तरीके से. लाइक आप अच्छा कोई म्यूजिक सुन सकते हैं, मे बी आप कोई दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, आप कोई अच्छा टीवी सीरियल देख सकते हैं. आजकल बड़ी अटेम्प्ट आ रही हैं ऐसी नेटफ्लिक्स पे भी के लोग चलें एंटरटेन होते रहें, तो शायद अपना टाइम पास करने के लिए आप पर्सपेक्टिव थोड़ा सा टफ सिचुएशन को देखने का चेंज कर सकते हैं. अगर कोई बहुत ज्यादा बड़ी ग्रेव आपको कोई मसले नहीं है, यानी घर में ही कोई ऐसा शख्स है जो कोरोना से सीरियस पड़ा है, खुदा ना खास्ता, और ऑक्सीमीटर नहीं मेरा, पूरे शहर में ढूंढते फिर, तो दैट इज रियल टाइम स्ट्रेस. उसको मैं नहीं कहती कि आप म्यूजिक सुने तो आपका स्ट्रेस दूर हो जाएगा, लेकिन सिर्फ एक जो ओवर थिंकिंग या स्ट्रेस उन बच्चों के लिए जो घर बैठ के, क्योंकि इनिशियली बच्चों ने ये समझा कि शायद छुट्टियां हो गई हैं, पढ़ना वरना कुछ नहीं पड़ेगा. ये मेरे बच्चों के साथ भी हुआ. तो जब एकदम से असेसमेंट्स और जी जब वो वर्कलोड आया तो लोगों ने कहा कि ये तो बड़ा मुश्किल है, क्योंकि एक नई लर्निंग भी करनी पड़ी है कि एक कन्वेंशनल क्लासरूम टीचर भी अब ऑनलाइन टीचर बनने के लिए स्ट्रगल कर रहा है, गैजेट्स के साथ सीख रहा है, और स्टूडेंट्स भी करें. ऑल्दो स्टूडेंट्स को कम प्रॉब्लम्स हुए क्योंकि इस दौर के बच्चे जरा गैजेट से ज्यादा ओरिएंटेड थे, लेकिन टीचर्स को कंपैरेटिवली ज्यादा हुए. लेकिन उन्होंने उसके साथ कोप किया इस माइंडसेट के साथ कि भाई जॉब है, हमने सीखना है, हमने करना है.
लेकिन स्टूडेंट्स ने बहुत रिलैक्स ले लिया कि यार कोई नहीं, अब छुट्टियां हैं, अब आराम से सितंबर अक्टूबर में जाएंगे यूनिवर्सिटी कॉलेज स्कूल, तो अभी तो छुट्टियां चल रही हैं। तो वो फिर जब साथ वर्कलोड प्रेशर भी आया, और वो क्योंकि घर पर थे, रातों को बच्चे जागते रहते हैं, दिन में फिर उनको उठ के पढ़ना भी पड़ता है, तो उनको थोड़ा सा स्ट्रेस एक इस हवाले से भी उन्होंने एक स्ट्रेस फेस किया है कि लाइफ टाइम उनकी जो वो जो उनकी जो रूटीन है लाइफ की, वो उनकी डिस्टर्ब हो गई है थोड़ी सी। मैंने डॉक्टर साहब, जस्ट टू एक्सटेंड व्हाट यू जस्ट सेड, के रीफ्रेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि अभी मैंने एक बड़ी मजे का मीम देखा कि लॉकडाउन की वजह से ये चीज तो साबित हुई कि इबादत ना करने का रीजन वक्त की कमी नहीं होती। बच्चे ज्यादातर इसको डिप्रेशन दे रहे थे कि शायद ओवर थिंकिंग है तो वी आर डिप्रेस्ड, तो सो आई एम रिलीव्ड इट इज अ नॉर्मल रिस्पॉन्स। और स्टूडेंट्स को भी बहुत ज्यादा उसको सेंसिटिव नहीं लेना चाहिए, जो सेंसिटिविटी लेवल बढ़ गया या जो ओवर थिंकिंग है, इट इज अ क्वाइट नॉर्मल रिस्पॉन्स। थैंक यू फॉर द इंफॉर्मेशन। और वाकई ही बच्चे भी ये सुन के रिलीफ हुए होंगे कि उनको भी सुकून मिला होगा। मैडम ने जो एडवाइस किया कि मेंटल रीफ्रेमिंग, एक्सीलेंट, वाकई ही ये वर्ड मेरे लिए नया है एंड आई विल डेफिनेटली इम्प्लीमेंट इन माई रूटीन लाइफ एंड आई विल एडवाइस द सेम फॉर माई स्टूडेंट्स एंड माई किड्स एज वेल। So coming back towards those students who are serving in the society, जो के मतलब किसी pharmacy में, किसी hospital में काम कर रहे हैं, या वो क्योंकि अभी मैं कल एक Facebook पे एक post देख रही थी, तो she was my colleague, वो राफिया फातमा हमारी student भी थी, मेरी colleague भी रही, आजकल वो new hospital में OT में काम कर रही हैं, तो she has posted one of her picture, तो उस पर कमेंट आया जी मैम ये N9 mask यूज कर लें, ट्रिपल लेयर्स ऑफ द मास्क यूज कर लें, मतलब everyone was negative for her or in the sense के वो उसको a piece of advices आई जा रहे थे, nobody was appreciated that you are serving at the front line और आप new hospital जो कि इस वक्त वाकई ही बहुत vulnerable है, जहाँ एक major population of the पाकिस्तान या पंजाब की major population इसी tertiary hospital में ही जाती है, तो वहां पे सर्व करना इट इज एन ऑनर, और इन हालात में सर्व करना वाकई ये बहुत बड़ी कुर्बानी है। लेकिन इस तरह के बच्चे जब काम कर रहे होते हैं या हमारे कलीग्स काम कर रहे हैं, तो वो स्ट्रेस बहुत ज्यादा लोग भी जनरेट कर देते हैं और इन्वायरमेंट भी कर देता है, तो आप उनके लिए क्या एडवाइस करेंगे? देखिए बात, जी जी, बात बुनियादी तौर पर यह है कि दिस इज इंडीड अ वेरी वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन फॉर द you know, the frontline staff, doctors ho gaye, nurses ho gaye, different kinds of therapists who actually have to be present in a public situation, public dealing situation, aur khas taur pe jahan ke log jo hain wo infected hon. So I just feel for them, aur mujhe yahi feeling hoti hai ki jab hum log who are not in that situation, when we risk their others' lives by our क्या कहते हैं negligence और neglect, तो एक मसला खड़ा होता है ना कि अब डॉक्टर जो है वो क्यों इतनी बड़ी तादाद में जान से हाथ धो रहे, नर्सेज जो हैं वो क्यों इतनी बड़ी तादाद में अपनी जान से हाथ धो रहे हैं, इसलिए कि जी कुछ लोग जो हैं वो कुछ बैंक वाले जो हैं वो अपनी नौकरी पे जरूर जाना चाह रहे हैं और घर से काम करने पे उनका दिल नहीं कर रहा, या हस्बैंड जो है वो कहता है यार मैं अपनी वाइफ को बर्दाश्त नहीं कर रहा तो मैंने दफ्तर जाना है, या वाइफ कह रही है कि जी सारा दिन अब हस्बैंड की चक चक सुनो इसलिए मैं ऑफिस जाना चाह रही हूँ। इट इज अ टाइम दैट इज अ वेरी डिफिकल्ट टाइम, एंड आई वुड जस्ट से कि मैं तो कॉन्स्टेंटली जो है आई एम प्रेइंग फॉर आवर मेडिकल स्टाफ कि जी ये इस वक्त हमारे सोल्जर्स हैं, इस वक्त दे आर दी आर्मी, आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान है सही मानों में, और हर बंदा जो है वो या गाजी है या शहीद है, दोज हु आर लिविंग थ्रू इट अल्लाह के फजल से उनको गाजी का स्टेटस होना चाहिए, इन लोगों के लिए मेडल्स होने चाहिए जो इस वक्त अपनी जान जोखों में डाल के ये काम कर रहे हैं। देखिए ना, मुझे मुझे एक फ्रीडम था कि मैं अपनी क्लिनिक को ऑनलाइन ले जाऊं, बहुत से डॉक्टर्स भी जो हैं वो टेलीक्लिनिक्स कर रहे हैं इस वक्त, लेकिन बहुत से डॉक्टर्स जो हैं दे हैव टू बी ऑन ड्यूटी, बहुत से नर्सेस दे हैव टू बी ऑन ड्यूटी, स्पेशली लुकिंग आफ्टर दोज विद द वायरस, कोरोना वायरस इन्फेक्शन, तो और उसी तरह जो वो ओटी जहां पे सिचुएशन में काम कर रही हैं, या देयर आर पीपल हु हैव टू बी एट दीस पर्टिकुलर क्लिनिक्स, सो आई वुड जस्ट से कि हमें
एज ए नेशन उन्हें कम अज कम ऑनर तो करना चाहिए और उनके लिए अवार्ड्स और मेडल्स और जो है सेरेमोनीज, चाहे इसी तरह जूम पे ही हम सेरेमोनीज कर लें, बट होनी चाहिए. आई डोंट सी कि हम और क्या कर सकते हैं सूरत हाल, यू नो. हाँ, ये है कि अपनी सोशल डिस्टेंसिंग और अपने SOPs को फॉलो करके हम उनकी लाइव्स को डेंजर एंडेंजर करने से बचा सकते हैं या कम से कम कम कर सकते हैं. बिल्कुल सर, ऐसे ही है. Definitely, we should pay them tribute, and as a nation and as a teachers, we must respect and we must salute them for their services. Respect, beshak apne theek hai. Thank you so much. मैम आमना, कुछ बच्चे जो है ना, वो उनका अपना एक ख्याल है कि जब वो सो के उठते हैं ना, मतलब कि स्पेशली जब वो सोने लगते हैं या सोने जा रहे होते हैं या सो के उठते हैं, उस वक्त पर्टिकुलरली एट दैट मोमेंट दे आर हैविंग नेगेटिव थॉट्स, अ बल्क ऑफ द थॉट इज देयर, और वो उनको इंट्रैक्ट कर देते हैं माइंड को, या वो उस वक्त कहते हैं कि वो बहुत डिस्ट्रेस्ड हो जाते हैं, पर्टिकुलरली सिर्फ सोते हुए या उठते हुए. वो एक पर्टिकुलरली 30 मिनट्स 40 मिनट्स का एक ये ड्यूरेशन आ जाता है, या जिन लोगों को बहुत ज्यादा नींद नहीं आ रही उस वक्त रात लेटे हुए, वो कहते हैं कि मैम हम काम तो ठीक कर रहे हैं, हम लोग अपने असाइनमेंट्स कर रहे हैं, स्टडीज में ठीक है, हम लोग सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन जब हम लेटते हैं, सोने जाते हैं या बिल्कुल उठते हैं, उस वक्त हमारे पास एक बल्क ऑफ द नेगेटिव थॉट आ जाता है और हम बड़े मायूसी फील करते हैं उस वक्त. लुबना, आपने जो मुझसे सवाल पूछा ना, इस सवाल को मुझसे अक्सर मेरे इर्द गिर्द मौजूद यंग बच्चे, स्टूडेंट्स और फैमिली में जो होते हैं प्यारे प्यारे से आपके इर्द गिर्द लोग, वो चुपके समझते हैं कि घर का साइकोलॉजिस्ट है, तो वो अक्सर ऐसे सवालात जो है वो रूटीन में भी पूछते रहते हैं. और मैं उनसे जब थोड़ी बहुत कन्वर्सेशन करती हूँ तो मुझे एक बात समझ आती है कि ये सिर्फ कोरोना वायरस के रेफरेंस में नहीं, लेकिन अब ये इसकी सिग्निफिकेंस मुझे लगता है और बढ़ गई है जो बात मैं अब करने जा रही हूँ. हमारे यहाँ जनरली जो हमारे ये पॉपुलेशन है उनमें एक चीज की बहुत शदीद कमी है, और वो है उनको अपने खुद के इमोशंस की अवेयरनेस. लाइक आप अपने खुद ही इमोशंस को आप डिनाई करते रहते हैं और बहुत लंबे अरसे तक उसको सप्रेस करते रहते हैं, अपने कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व नहीं करते, अपने इश्यूज को ये समझते ही नहीं कि वो क्या हैं, और उसके बाद बहुत सारी चीजें आपके अंदर जम्बल अप हो जाती हैं, मिक्सअप हो जाती हैं, और फिर हम उसे किसी एक चीज से रिलेट कर देते हैं. और ये इतना ज्यादा कॉमन है, इसको आप कोई कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन का नाम भी चाहे दे लें, लेकिन मैं इसको आम अल्फाज में इमोशनल अवेयरनेस ही कहूंगी कि आपको अपने इमोशंस की अवेयरनेस होनी चाहिए. अब ये देखें कि आजकल लाइक जैसे मैं अक्सर बच्चे कंप्लेन करते हैं कि जी सोते वक्त हमें रात को सुकून से नींद नहीं आती, रात को लेते वक्त टेंशन होने लग जाती है कि पूरा दिन ऐसे गुजर गया और मतलब ये हमारा तो कोरोना टाइम जाया करे, हमारा तो फ्यूचर खराब हो रहा है. तो मैं उनसे जब थोड़े से उनको सब रैशनल थिंकिंग की तरफ लेके जाती हूँ ना, कि देखें आपकी क्लास की प्रमोशन जो है वो हो गई, आपका कोई ओ लेवल्स का ए लेवल्स के स्टूडेंट्स का टाइम जाया नहीं हुआ, उनको गवर्नमेंट ने कंपनसेट कर दिया, उनको कैम्ब्रिज वालों ने कंपनसेट कर दिया, जैसे आपका रिजल्ट 14 अगस्त को आना था कैम्ब्रिज स्टूडेंट्स का उसी तरह आ रहा है, बाकी क्लासेस का भी उसी तरह आ रहा है, वहां तो आपको एक पॉलिसी बन गई जिसमें सारे स्टूडेंट्स निकल गए. अब आपके लिए इस वक्त क्या चीज है जो आपको बॉदर कर रही है? तो अक्सर डिस्कशन में पता चलता है कुछ लोगों के अपने इमोशनल इश्यूज होते हैं, कोई फैमिली इश्यूज होते हैं, पेरेंट्स के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, मोस्टली बच्चों के ब्रेकअप इश्यूज होते हैं, एक टाइम पे उन्होंने साइमल्टेनियसली बहुत सारे लोगों से रिलेशनशिप्स रखे होते हैं और डिसाइड नहीं कर पा रहे होते कि वो किसके साथ सिंसियर है, और वो सारा जेन पे जो आपका मेंटल प्लेग है ना वो लेके जब आप रात को सोने के लिए लेटते हैं ना, तो आपके अंदर से कई दफा आपका नफ्स बता रहा होता है कि आप तो सेटिस्फाई इसलिए नहीं है कि आपने पूरे दिन में कोई काम ही प्रोडक्टिव नहीं किया. तो कभी कभार अगर हम सिर्फ अपनी जस्ट रूटीन को ही रीथिंक करें ना कि आज हमने कितना प्रोडक्टिव काम किया, वो फीलिंग जो एक सेटिस्फैक्शन की आती है ना कि आज का दिन आपने ये 4 अच्छे काम किए अपनी फैमिली के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने अल्लाह के लिए, तो बड़ी सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलती है. तो बेसिकली हम अगर अपनी सेल्फ को खुद डेली बेसिस पे रिव्यू करें, और हम अगर एक हफ्ता रिव्यू करें ना, तो हमें लुपना खुद ये समझ आ जाएगी कि कितने काम हम दिन में पॉजिटिव कर रहे हैं और कितने हम सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं, कितने ऐसे हैं जो टाइम वेस्टर्स हैं और इसका इवेंचुअली हमारे लाइफ के ऊपर कुछ भी फायदा नहीं होने वाला. तो हम काफी हद तक अपने आप को संभाल सकते हैं. और मैं जो हमारी यंग जनरेशन है इनको एक मैं
बड़ी आम फहम सी जबान में, जो चाहे साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स ना भी हों वो भी ये समझ सकें कि प्लीज आप अपनी सेल्फ रिफ्लेक्शन डेली बेसिस पे जरूर किया करें, एक पूरे दिन में आपने जो काम किया हाउ यूजफुल इट वॉज, ये किसके लिए यूजफुल था, क्या अगर वो 100% हर रोज दूसरों के लिए यूजफुल रहा तो इवन देन उसका आपको कोई फायदा नहीं है. तो देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन एवरीथिंग. आप इस तरीके से अपनी लाइफ को लेके चलें जिसमें आपको भी फायदा हो रहा हो आपके काम करने का, आपके इर्द गिर्द कम्युनिटी को भी हो रहा हो और वो काम अल्लाह की नजर में भी पसंदीदा हो, या जो भी आपका बिलीफ है उसकी नजर में भी वो एक्सेप्टेड हो एथिकली मॉरली सोशली, तो फिर आपको खुद ब खुद एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन जो है वो मिलती रहती है. तो मेरा ख्याल है फिर नींद भी बेहतर हो जाती है, भूख भी बेहतर हो जाती है और जिंदगी का मजा भी आने लगता है. तो इमोशन की अवेयरनेस से जो है ना, मुझे लगता है कि ये बात स्टार्ट होती है और उसके बाद फिर आप सेल्फ रिफ्लेक्शन पे जाते हैं और अपनी लाइफ को आप एक बहुत अच्छे सर्कल के अंदर लेकर जो है वो आप चल सकते हैं. तो दैट इज प्रीटी मच इम्पोर्टेंट. इसमें मैं छोटी सी चीज ऐड करना चाहूंगा, छोटी सी चीज. इट वाज आई थिंक वो जॉक साहब ने जो कहा है ना, इट इज ब्रिलियंट. व्हाट इज रिक्वायर्ड इज के स्कूलों में, कॉलेजेस में, जैसे हम इस्लामियात और पाकिस्तान स्टडीज लाजमी पढ़ाते हैं ना हर सब्जेक्ट के साथ, तो थोड़ी बहुत इमोशनल अवेयरनेस की भी अगर हम एक पीरियड हफ्ते में दे दिया करें बच्चों को, सो दैट वुड ट्रांसफॉर्म देयर लाइव्स. क्योंकि उन्हें वाकई नहीं पता कि उनके साथ हो क्या आ रहा है, दिमाग में चल क्या आ रहा है, हाउ दे व्हाट दे शुड बी डूइंग एंड हाउ दे शुड बी फीलिंग एटसेट्रा. एक चीज जो सिर्फ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा वो एक प्रैक्टिस है जो कि पॉजिटिव साइकोलॉजी से आई है, और वो है कीपिंग अ ग्रैटिट्यूड डायरी. और खास तौर पे सोते वक्त अगर आपने एक नोटबुक अपने सराहने रखी हो और उसमें आप लिखें कि वो तीन चीजें जिनके लिए आज मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूं, जिनके लिए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं, वो तीन चीजें आज के दिन क्या ऐसी हैं. एंड डेली इफ यू कीप दैट डायरी, you know, I can think of 101 things that I'm thankful for. Jews mein, ek Bani Israel mein, ek rasm to nahi main kahunga, lekin unki ek religious obligation hoti hai, jise wo kehte hain, counting their blessings. Jaise hume hukam hai Allah Ta'ala ka, ke ji shukr ada karein. Christianity mein hukam hai, ke ji be grateful to God. Usi tarah Judaism mein bhi, wo kehte hain ke apni jo bhi blessings hai na, gine. Count your blessings, जो इंग्लिश का एक्सप्रेशन है वहां से आया. सो आई वुड से कि अगर हम एक ग्रैटिट्यूड जर्नल या ग्रैटिट्यूड डायरी रख लें अपने सराहने और उसमें सोने से पहले कि जी आज के दिन मैं फलां फलां चीजों के लिए खुदा का शुक्र गुजार हूँ, और एटलीस्ट थ्री उसमें नोट करें. तो वो जो इतनी नेगेटिविटी और कंप्लेंट और ये और वो और वो जो सारी स्ट्रेस जो दिन की है वो इंशाल्लाह काफी सारी वॉश अवे हो जाएगी. वी आर ए नेशन ऑफ कंप्लेनर्स, वी हैव बिकम अ नेशन ऑफ कांस्टेंट कंप्लेंट्स कि जी फलां ठीक नहीं है, फलां ये नहीं है, सड़क पे ये हो रहा है, उधर वो हो रहा है. तो अगर थोड़ा सा मुड़ के और रुख तब्दील कर लें और कहें कि जनाब क़िबला दुरुस्त कर लें और कहें कि जी अल्लाह का शुक्र है कि आज मेरे साथ कोई बड़ा हादसा नहीं, इफ नथिंग एल्स मेरी सेहत ठीक है, अल्लाह ताला का शुक्र है कि आई एम डूइंग वेल. एक मिनट अगर मुझे इजाजत दें तो मैं आपसे बात करना चाहूँगा. थैंक यू डॉक्टर आसर साहब, आपने भी और मैडम आमना ने भी तकरीबन मिलती जुलती बातें की है, तो मैं आपसे एक शेयर करना चाहूँगा कि मुझे एक चांस मिला था अशफाक साहब का एक लेक्चर सुनने के लिए. तो उसमें वो साइकोलॉजिस्ट तो नहीं थे जाहिर है, तो वो साइकोलॉजी के जो स्ट्रेस है, साइकोलॉजिकल स्ट्रेस, उस पर वो बात कर रहे थे कि अगर इसको फेस करना हो तो वो किस तरह इसको फेस किया जा सकता. तो उनकी जो एडवाइस थी वो आप लोगों ने भी दोनों ने उस पर थोड़ा थोड़ी बात की है, तो उनकी ये थी कि अगर आप अल्लाह की तरफ लगाव लगा लें और नेकियों की तरफ अपना रुझान ज़्यादा कर लें तो आप साइकोलॉजिकल स्ट्रेस वो कितना ही ज़्यादा हो उसमें से आपको निजात मिल सकती है. तो इस पे अगर आप प्लीज फर्दर बात करना चाहें तो आप अवेलेबल था. जी जी डॉक्टर आसिर आप पहले बात कीजिएगा, लेकिन मैं सिर्फ आपकी बात जो भी आपने खत्म की है ग्रैटिट्यूड से रिलेटेड उसको एंडोर्स करना चाहूंगी कि इट वाज अ ब्रिलियंट थिंग व्हिच यू हैव जस्ट सेड.
और मैं अभी अगर आप ये बात ना करते तो मैं यही बात कहने लगी थी जो आपने इलेबोरेट की कि ये जो ग्रैटिट्यूड है ये कितना जरूरी है, और आपने जो कुछ एग्जांपल्स दी वो आपने बहुत अच्छा किया, क्योंकि कई लोग पूछते हैं कि हम किस चीज का शुक्र अदा करें, मतलब इतनी उनकी रियलाइजेशन जो है वो कम होती है अपनी चीजों के हवाले से कि वो यही नहीं समझ पाते कि शुक्र करने के लिए तो हजार चीजें हैं जैसे आपने कहा है। तो आप डॉक्टर साहब की बात का पहले जवाब दें, फिर आगे बात करते हैं इंशाल्लाह। जी नहीं बिल्कुल, आई थिंक कि अभी वी वुड एग्री कि अब जितनी भी रिसर्च हो रही है, सर देखिए ना, मैं हम साइकोलॉजिस्ट हैं तो हमें थोड़ा सा जो है रिसर्च बेस के हवाले से भी बात करनी चाहिए। इस वक्त रिसर्च साइकोलॉजी में, ख़ासतौर पे पॉजिटिव साइकोलॉजी में ये शो कर रही है कि लोगों की मदद करना, जिसे हम ऑल्ट्रुइस्टिक बिहेवियर कहते हैं, उससे हम अच्छा फील करते हैं। तो अगर हम डेली ये सोचें कि जी आज हमने किसी के साथ अच्छा सलूक करना है, कोई किसी की मदद करनी है, तो एक ये फैक्टर है जिसे हम कहते हैं ऑल्ट्रुइज्म। फिर इसी तरह ग्रैटिट्यूड की हम बात कर चुके हैं कि खुदा कर और दूसरों का शुक्रिया, यू नो, अपने हस्बैंड और वाइफ का एक दूसरे का शुक्रिया, जो कि हमें नहीं आदत, हम कंप्लेन करते हैं कि तुम ये करती हो, तुम वो करती हो, तुम ये करते हो। इंस्टेड ऑफ दैट, इफ यू आर थैंकफुल टू ईच अदर, you know, if I'm thankful to my wife for helping me out with food and clothes and so on, and if she is thankful to me for doing my bit of work, isi tarah teesri cheez jo main kahunga isme positive psychology ki research ho kar rahi hai wo is spirituality, having a connection with God. Aur mazhab aapka chahe Christian ho, chahe Judaism ho, chahe Hinduism ho, having a connection where, मसलन मैं कहता हूँ जो आप अगर दुआ मांग रहे हैं, देखिए दुआ कितनी पावरफुल चीज है कि उसमें आप अपना दुखड़ा भी रो सकते हैं, अपना कैथारसिस भी कर सकते हैं। रो के दुआ मांगते हैं ना, कहते हैं कि खुदा माँ की तरह है, दुआ आंसुओं की दुआ हो तो वो ज्यादा कबूलियत होती है उसकी। तो एक चीज जो है तो उसमें आपका कैथारसिस भी होता है और एक उम्मीद भी बनती है। जब आप किसी चीज की दुआ मांगते हैं तो यू एक्चुअली क्रिएट होप फॉर इट, और आपका रवैया भी बदल जाता है। जैसे वो अल्लामा इकबाल का शेर है ना कि तेरी दुआ से कजा तो बदल नहीं सकती, मगर है इससे ये मुमकिन कि तू बदल जाए। तेरी दुआ है कि हो तेरी आरजू पूरी, मेरी दुआ है तेरी आरजू बदल जाए। सो दुआ हैज द पावर टू ट्रांसफॉर्म अ पर्सन। So, ये चीजें हमें पॉजिटिव साइकोलॉजी की रिसर्च से पता चल रही हैं कि ऑल्ट्रुइज्म, ग्रैटिट्यूड एंड स्पिरिचुअलिटी, दीज थ्री थिंग्स कैन ट्रांसफॉर्म आवर लाइव्स एंड मेक अस रियली हैप्पी। थैंक यू, वेरी नाइस सर, वेरी नाइस सर, बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो मेरे स्टूडेंट्स ने मेरे साथ शेयर किए थे, और डेफिनेटली मुझे पर्सनल प्रॉब्लम्स भी लग रहे थे, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। मैडम आमना, आपका भी बहुत शुक्रिया। और बस मैं इन द एंड में एक चीज ऐड करूंगी, जब मेरे बच्चों ने बोलना सीखा तो बिकॉज दे आर क्वाइट यंग एट दिस एज, तो मैं उन्हें कहती, जब वो सोने लगते थे तो मैं कहती थी कॉल बेटा, थैंक यू अल्लाह जी, आई लव यू अल्लाह जी, एंड आई एम सॉरी अल्लाह जी। तो वो जब ये तीनों लाइन्स कहते थे ना, तो मैं भी उनके साथ दोहराती थी। तो हालांकि मैं वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर रूटीन में यूज करती हूँ, लेकिन जब वो शाम को या रात को लेटते वक्त हम कहते हैं ना थैंक यू अल्लाह जी, आई लव यू अल्लाह जी, एंड आई एम सॉरी अल्लाह जी, तो उसका फील ही अपना है। उसमें ऐसे लगता है जैसे वाकई अल्लाह ताला ने हमसे सुन लिया है और हमने अपनी जुबान में कहा। तो उस वक्त बच्चों को आई लव यू सिखाना या आई लव यू अल्लाह जी सिखाना या आई एम सॉरी अल्लाह जी सिखाने का मकसद ये था कि इन्हें समझ आई ये बात क्या कर रहे हैं अल्लाह ताला से। लेकिन उनके साथ साथ मैंने भी उसको सीखा कि वाकई ही ग्रेटिट्यूड डायरी हो जाए या आपकी काउंटिंग ऑफ द ब्लेसिंग्स हो जाए, ये बहुत बड़ी बात है और ये आपको वाकई ही वन टू ऑल ट्रांसफॉर्म कर देती है आपकी लाइफ को, आपके इन्वायरमेंट को। विद दिस आई विल हैंड ओवर टू द स्वाहत, क्योंकि कुछ क्यू में स्टूडेंट्स क्वेश्चन करना चाह रहे हैं, तो नो स्वाहत विल शेयर देयर क्वेश्चन। थैंक यू सो मच मैम, डॉक्टर आमना आपका बहुत शुक्रिया, सर खालिद आपका बहुत शुक्रिया, और डॉक्टर आसिर आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया। थैंक यू एवरीबॉडी, वेलकम। आमना, सबसे पहले तो मेरा एक क्वेश्चन है, मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये पूछा है कि काउंसलिंग सर्विस वो इफेक्टिव है, क्योंकि इस वक्त हम लोग ऑनलाइन काउंसलिंग कर रहे हैं, तो बाद में क्योंकि जो ये COVID-19 है इसको जाते जाते काफी टाइम लगेगा, तो उसकी वजह से जो रिलैप्स के इशू हो जाते हैं, तो ये कितनी इफेक्टिव है? देखिए, अगर तो आप सिर्फ काउंसलिंग सर्विसेज की इफेक्टिवनेस की बात करिए ड्यूरिंग कोरोना,
तो फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली हमारे पास इस वक्त कोई और मोड तो अवेलेबल था ही नहीं जिसके अंदर हम ये सर्विसेज ऑफर कर सकते, राइट? सो दैट वाज द फैक्ट, क्योंकि इस वक्त कोरोना की वजह से वन टू वन फैसिलिटेशन तो पॉसिबल थी ही नहीं. तो ऑनलाइन काउंसलिंग का मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में इससे पहले कॉन्सेप्ट जो था वो बहुत मिनिमम था गालबन, या शायद इनफॉर्मल तरीके से था, लेकिन फॉर्मली नहीं था. तो ये तो ये कि नीड ऑफ द टाइम था. उसके बाद ये कि इफेक्टिवनेस के हवाले से मैं ये समझती हूँ कि जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया सबाहत कि बहुत सारे केसेस ऐसे आइडेंटिफाई हुए जो कोरोना ने कॉज नहीं किए थे, वो पुराने प्रॉब्लम्स थे लेकिन कोरोना में आइडेंटिफाई हुए, उनके लिए हमने अप्रोप्रिएट रेफरल्स किए. और मुझे लगता है जो भी ऑनलाइन काउंसलिंग कर रहा है उसको जहाँ पर जिस स्टेज पे लगता है कि यहाँ पे साइकेट्रिस्ट के पास भेजने की जरूरत है या यहाँ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास भेजने की जरूरत है, आप डेफिनेटली भेजें. तीसरी बात ये कि जो कोरोना से रिलेटेड इश्यूज हमारे पास आए, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जितनी फीडबैक आई है या मेरे पास पर्सनली जो भी लोग काउंसलिंग के हवाले से आए, मैंने उसमें से 80% लोगों को बहुत सेटिस्फाइड पाया और उनके इश्यूज रिजॉल्व हुए. क्योंकि ये एक टेम्प्रेरी फियर की सिचुएशन, मतलब टेम्प्रेरी स्ट्रेस की सिचुएशन थी जो कोरोना की वजह से थी, उसमें अगर आपने थोड़ा सा उनको अवेयरनेस दी कि आपकी जो है वो थिंकिंग पैटर्न्स को चेंज होने की जरूरत है, आपको चीज़ों को थोड़ा डिफरेंट हवाले से देखने की जरूरत है, तो वहां पर ये चीजें बहुत हेल्पफुल हुई. और मुझे लगता है कि इवन समटाइम्स सिर्फ आपकी जो ये रियलिटी थेरेपी है या आपकी जो टॉकिंग थेरेपी है वो भी बड़ी इफेक्टिव होती है, या आपका जो थोड़ा सा, आप जैसे मेरे पास एक क्लाइंट था, वो ड्राइवर था और वो कहीं फार फ्लंग एरिया में अपना उसका घर था वहां चला गया और उसकी वाइफ जो थी वो एक्सपेक्ट कर रही थी, तो उसको ये फियर था कि चूंकि लॉकडाउन है और कार्स अवेलेबल नहीं है और कुछ भी सोर्स नहीं है मेरे पास कि मैं हॉस्पिटल जो है वो गांव से शहर अपनी बीवी को कैसे लेके जाऊंगा एट दैट वेरी टाइम जब उसको जरूरत होगी. इस वजह से वो तकरीबन 2-3 हफ्ते से इतने स्ट्रेस में था कि वो सो भी नहीं पा रहा था और बीवी से ही झगड़ रहा था जिसके साथ उसको मोहब्बत थी, उसको समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं. उसको समहाउ किसी तरह हमारा एड मिला, ही कॉल डास और उसकी हम लोगों से बात हुई. तो मैंने उसको, उसका वो भक्कर से बिलोंग करता था, तो मैंने उसको आइडेंटिफाई करके बताया कि यहाँ पे तुम्हें कौन सी सर्विसेज एम्बुलेंस की रेडिली मिलेंगी. ये तुम्हारा प्लान ए होगा कि तुम एम्बुलेंस का अरेंज करो, प्लान बी तुम्हारा ये होगा कि तुमने अपने किसी दोस्त से, क्योंकि तुम ड्राइवर हो और तुम्हारी यही कम्युनिटी है, तो तुमने किसी दोस्त से बात करके रखनी है कि इन डेज में तुम्हें वो गाड़ी के साथ अवेलेबल होगा, ठीक है. फिर मैंने उसको कहा कि तुमने हॉस्पिटल में भी जाकर अपनी ये सारी बातचीत जो है वहां पर भी ब्रीफ करनी है कि तुम दूर से आओगे, तुम्हें अटेंड किया जाए और ये सारी उसकी कुछ उस हवाले से काफी एंग्जाइटी थी, क्योंकि ये उसकी, उसका जो से पहले उसके 3 बच्चे जो थे वो उनकी डेथ हो चुकी थी, तो दिस वॉज द फोर्थ वन. तो मतलब उसको एक पूरा प्लान ए बी और सी बना के दिया कि तुमने इस तरह से करना है. और उसके बाद उसको हमने उसका खुद फॉलो अप किया, क्योंकि वो हमें लगा कि इतना इलिटरेट है कि वो नहीं कर सकेगा, तो हमने 1-2 लोगों की ड्यूटीज लगाई कि उसको एक दफा वीक में कॉल करके उसको पूछेंगे कि तुम्हारा मसला सेटल है या कोई इश्यू तो नहीं, तुम्हारे प्लान होल्ड में है सारे. एंड फाइनली फिर उसने हमें अपनी बेटी की तस्वीर भेजी और वो बहुत ग्रेटफुल हुआ कि मुझे सिर्फ समझ नहीं आ रही थी कि मैंने अपने एग्जिस्टिंग सिस्टम में से कैसे अपना मसला हल करना है. हालांकि वो मसला कोई साइकोलॉजिकल उस तरह से नहीं था, लेकिन अगर वो सॉल्व ना होता तो शायद वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन जाता. तो इस तरह के जो कोरोना की वजह से होने वाले इश्यूज है ना, वो आपको सॉल्व करना बहुत मेरा ख्याल है कि मीनिंगफुल है और उनका इम्पैक्ट भी काफी बेहतर आ रहा है और उसकी इफेक्टिवनेस भी है एज फार एज हमने जहां तक अभी ऑब्जर्व किया है. 80% हमें उसमें बहुत सेटिस्फेक्ट्री रिस्पॉन्सेज मिले हैं. इस वक्त हमारे साथ हमारे साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बहुत रिक्वेस्ट की थी. जब उन्हें पता चला था कि डॉक्टर आमना और डॉक्टर आसिर आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा था कि हम लोग ज्वाइन करना चाहेंगे. सबसे पहले मैं बुलाऊंगी तैयबा अफजल को. तैयबा अफजल जी बेटा, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beta, aapki awaaz aa rahi hai. Okay. My name is Tayba Afzal. I am psychologist, student of Ajmer University. First, I want to know about something about OCD and how do you relate with OCD with our society, and what kind of obsession people are developing, and what are some major causes behind it.
मैं बात कर लूँ इस जी सिलसिले जी में जी सर, उसमें व्हाई भी नॉट, क्या? आप करें। ओके जी। अच्छा, इसमें देखिए जो अगेन जरूरत यहाँ पे है कि अक्सर जो ऑब्सेसिव रूमिनेशन जो है वो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। मसलन कोई बंदा नमाज पढ़ने जा रहा है तो वो कहता है जी कि मुझे नमाज में बुरे ख्याल आते हैं, कोई और ब्लास्फेमस थॉट्स आती हैं, मुझे उल्टी सीधी चीजें आती हैं, फिर कॉन्स्टेंट प्री ऑक्यूपेशन कि ये मेरा वजू सही हुआ या नहीं हुआ, मैंने सजदे इतने किए करने थे पूरे किए नहीं किए, ठीक पढ़ी नहीं पढ़ी, ये एक इतनी बड़ी प्री ऑक्यूपेशन है कि लोगों को एक बुनियादी चीज ही नहीं पता। और वो देखें सूरह नास अगर आप, कुरान मजीद की आखिरी सूरत तो है लेकिन बच्चों को अक्सर शुरू शुरू में सिखाई जाती है, और उसमें हमें पता चलता है कि वसवसे जो हैं इंसान के दिल में सीने में दो तरीके से डलते हैं वसवसे। सोच के तो बहुत से सोर्सेज हो सकते हैं लेकिन वसवसों के दो दो ओरिजिन्स हैं, एक कहते हैं मिनल जिन्नत व नास, या दूसरे इंसान फूंकते हैं, या जिन यानी शैतान इब्लीस के जो चेले या सेटेनिक फोर्सेस जो हैं वो इंसान के दिल में वसवसे डालते हैं। और इससे बेहतरीन मौका कौन सा हो सकता है जब इंसान नमाज पढ़ने जा रहा है। तो थोड़ी सी जो है ना नॉलेज हमें हेल्प करती है, और वो ये है कि सहाबा किराम ने कुछ वो रसूल अल्लाह के पास एक ग्रोह बना के आए, उन्होंने कहा जनाब हम सब ने आपस में ये बात की है कि हम नमाज पढ़ने जाते हैं तो उल्टे सीधे ख्याल आते, तो रसूल अल्लाह जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐने ईमान है, मीनिंग के वसवसे आएंगे, थॉट्स आएंगी। अक्सर जो ओसीडी वर्स हो जाता है वो इसलिए हो जाता है कि हम जो, जैसे मैं कह रहा था ना कि ओवर थिंकिंग, तो नॉर्मल ओवर थिंकिंग को जब हम ऑब्सेशन का नाम दे देते हैं तो फिर हम अपनी एक नॉर्मल कंडीशन को पैथोलॉजाइज कर लेते हैं, उसे एक बीमारी की फिक्शन क्रिएट कर लेते हैं, और फिर हम कॉन्स्टेंटली जो है वो उसमें मुबतला हो जाते हैं कि अच्छा अब मुझे अभी फलां ख्याल आया तो अब मैंने 3 दफा हाथ धोने, अपना एक मिनी रिलीजन बना लेते कि 1 दफा हाथ धोने से काम नहीं हो रहा तो अब मैं 3 दफा हाथ धोऊंगा, अच्छा और 3 दफा हाथ धोए हैं तो अब ये भी काफी नहीं हुआ, हो सकता है कोई जर्म लगा रहेगा, फिर तो कंटेमिनेशन की आइडियाज शुरू हो जाते हैं। सो देर इज सो मच रिलीजियस ऑब्सेसिवनेस जिसको हमें, जिसे कहते हैं ना कि अल्लाह ताला की रहमानियत का ख्याल करके, उसके रहमान और रहीम होने का ख्याल करके, और ये हमें एज ए साइकोलॉजी स्टूडेंट्स खास तौर पे, आई वर्क यूजिंग दैट विद माय ऑब्सेसिव क्लाइंट्स कि अल्लाह ताला के रहमान और रहीम और गफार होने का यकीन दिलाना जो है वो बड़ा जरूरी है, और इनमल आमालो बिनियात का एहसास होना बड़ा जरूरी है कि हमारे जो एक्शंस हैं उनका दारो मदार हमारी नियत पे है और हमारी थॉट्स जो है हम उनके जिम्मेदार नहीं है। देखें इस वक्त 70 बिलियन से ज्यादा न्यूरोन है आपके दिमाग, राइट, और वो 70 बिलियन न्यूरॉन में से हर न्यूरॉन जो है वो हजारों कनेक्शंस हैं उसके, सो ट्रिलियंस ऑफ पॉसिबल सोर्सेज ऑफ थॉट्स हो सकते हैं अगर आप प्योरली बायोलॉजिकली बात करें, सो न्यूरोलॉजिकली बात करें तो थॉट्स तो आएंगी, थॉट्स तो तरह तरह की आएंगी, हमने ये समझाना है अपने पहले जो 90% ऑफ जो आपके केसेस है ना ओसीडी के, वो बहुत बेसिक साइको एजुकेशन से ट्रीट हो सकते हैं कि जी एक तरफ रिलीजियस अंडरस्टैंडिंग हो कि हम अपनी थॉट्स के जिम्मेदार नहीं है, हाँ हम उन थॉट्स को जब पकड़ के बैठते हैं उसके हम जिम्मेदार हैं लेकिन जो ओरिजिनल एक थॉट आई है उसके हम जिम्मेदार नहीं, राइट। और दूसरी चीज कि न्यूरोसाइंस की ये बेसिक एक अवेयरनेस कि ऑल सॉर्ट्स ऑफ थॉट्स कम, इट इज नाउ अप टू अस विच थॉट्स टू एंटरटेन। ठीक है, आई होप आई हैव एड्रेस्ड योर क्वेश्चन, वेरी क्लियर जी डॉक्टर साहब, आपने तो बहुत अच्छा इसको एड्रेस किया। और मैं एक छोटी सी बात बहुत ब्रीफ सी करना चाह रही हूँ कि जैसे अभी जो रिसेंट रिसर्चेज आई हैं जिसमें ओवरऑल पूरे वर्ल्ड में 2.5% ओसीडी जो है उसका इंसिडेंस रिपोर्ट किया गया है, पाकिस्तान में वो 3% है। वो इसलिए ओवरऑल से ज्यादा है क्योंकि यहाँ पे कि जो रिलीजियस हमारा फिनोमेना है ना वो इसके साथ एंगेज होके लोग इसको बल्कि नेगेटिव साइड पे ज्यादा ले जाते हैं। और इनिशियली लोग समझते हैं कि बहुत ज्यादा ये परहेजगार है, बहुत नमाजी बंदा है, बहुत ध्यान से ये काम करता है, लेकिन वो बेसिकली डेवलप हो रहा होता है। और डेवलपमेंट भी जाहिर है हमें पता है कि ये
लार्जली अंडर द एज ऑफ 25 है, तो काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो बच्चों को इस हवाले से अपने अपने आप को खुद भी देखने की और अपनी कम्युनिटी में भी ऐसे लोगों को देखने की ज़रूरत है. हमारे नॉलेज में एक ऐसा वर्कर था जो जिसे काम से सब लोग बहुत खुश थे, क्योंकि वो इतनी अच्छी सफाई करता था कि मतलब इंतहा कर देता था, और हम सोचते थे कि ये मतलब क्या कर रहा है, ये तो एक तनख्वाह में 50 लोगों का काम कर रहा है और उससे भी ज्यादा ये बल्कि सेंसिटिव तरीके से काम करता है. तो वो थोड़ी अरसे के बाद उसको हम देखते रहे तो हमें समझ आया कि उसमें तो ओसीडी के पैटर्न्स हैं, और बाकी उसके बाकी बिहेवियर से भी हमें समझ में आया. फिर हमने उसको ट्रीटमेंट की तरफ लेके गए और वो बेहतर हो गया काफी. लेकिन बाज़ूकात हम देखते हैं बड़े जो वर्क अल्कोहलिक लोग हैं या बहुत ज्यादा किसी चीज के पीछे कीनली जो है वो लगे हुए हैं और अपना कोई ड्यूटी परफॉर्म कर रहे हैं, उनको भी थोड़ा सा हमें इस एंगल से थोड़ा टटोलने की एट टाइम जरूरत होती है. थैंक यू सो मच मैम. थैंक यू. दिस वांट लाइक टू इनवाइट मरियम अर्शद. मरियम अर्शद, अस्सलाम वालेकुम. माय नेम इज मरियम अर्शद एंड आई बिलोंग्स टू द यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी. आई वांट टू आस्क सम पीपल have excessive and obsessive fear of getting COVID-19 and becoming victim of COVID-19. As the result, their life is affected badly. Their health is also being affected as their immunity also weakens. Their life and its productivity stops fully. I request you respectively that tell us its solution to that, how to get rid of this problem, excessive fear of COVID-19. Thank you. Thanks, sir. मरियम बेटा, मुझे आपका क्वेश्चन जो बहुत लंबा था उसमें से दो बातें मैं समझ पाई हूँ कि आप गालबन ये पूछना चाह रही हैं कि जो लोग बहुत ज्यादा ऑब्सेसिवली केयर करते हैं कोरोना वायरस की सिचुएशन में कि वो बहुत ज्यादा प्रिकॉशंस लें और सेफ्टी मेजर्स लें, उनका इम्यूनिटी सिस्टम शायद वीक हो जाता है और वो जल्दी बीमार हो जाते हैं. एक हिस्सा तो मुझे ये समझ में आया कि आप गालबन ये कहना चाह रही हैं, और दूसरा आप शायद ये पूछना चाह रही हैं कि ऐसे लोगों के साथ वो कैसे हमें डील करना चाहिए. अगर मैं कुछ इसमें कुछ तस्सीह की जरूरत है तो प्लीज मुझे बताइएगा. या बिल्कुल. और इसके अलावा मैं ये भी ऐड करना चाहूंगी, एक्सेसिव फियर ऑफ COVID-19, इसकी और भी बहुत सारे इफेक्ट्स होते हैं लाइफ पे. जैसे कि हाई प्रोडक्टिविटी स्टॉप हो जाती है, हम फियर की वजह से एक जगह पे स्टक होके बैठ जाते हैं. हम कुछ नहीं कर रहे, कुछ प्रोडक्टिव नहीं कर रहे, मतलब लाइफ एक किस्म की रुक जाती है, ठीक है, स्टॉप हो जाती है. जी, मैं आपकी बात समझ गई हूँ. देखिये मरियम बेटा, हमें हर सिचुएशन में और हर सूरत हाल में किसी भी चीज का कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस तो करना होता है ना, कि उसको करने का फायदा क्या है और उसको करने का नुकसान क्या है. अब इस वक्त जिस सूरत हाल से हम दो चार हैं, ये एक बहुत ही गंभीर सूरत हाल है, ये कोई आम सी सूरत हाल नहीं है. गालबन इस सिचुएशन को हमने कई किताबों में आज से 100 साल पहले पढ़ा था कि टाउन की बीमारी फैली और हजारों लोग और शहर जो थे उसमें कई कई लोग मर गए, मतलब इट्स समथिंग लाइक दैट. अभी हम चूंकि अपनी होश में पहली दफा ये देख रहे हैं और हमने इससे पहले कभी लोगों को इतने प्रिकॉशंस लेते नहीं देखा, इतनी एहतियात करते नहीं देखा, सोशल डिस्टेंसिंग करते नहीं देखा, क्योंकि हमें तो हमेशा से यही सुनना और पढ़ा गया था कि लोगों से मिलो, हाथ मिलो, गले मिलो, आपस में घुल मिल कर रहो तो तुम लोग कामयाब हो गए. अब हमें वो अब एक मीम्स भी बन गई है कि भाई आपस में एक दूसरे से मिलोगे तो बीमार पड़ जाओगे, तो डिस्टेंस पे रहो. लेकिन समझने की बात यह कि ये कोई लाइफ टाइम सिचुएशन नहीं है, ये हमेशा रहने वाली नहीं है, ये एक सर्टन टाइम ड्यूरेशन के लिए है. और वी ऑल आर होपिंग कि इंशाल्लाह उसके बाद सिचुएशन इंप्रूव हो जाएगी, इसकी कोई वैक्सीन आ जाएंगी, इसकी कोई ट्रीटमेंट्स आ जाएंगे और हम लोग हमेशा ऐसी जिंदगी नहीं गुजारेंगे. तो अब ये एक जो ब्रीफ लाइफ का एक हिस्सा है जिसमें हम इस सिचुएशन का शिकार हैं, इसको कैसे गुजारना है, ठीक है. पहली बात, अगर कोई लोग बहुत ज्यादा एहतियात करते हैं, मैं नहीं समझती कि वो गलत करते हैं, क्योंकि एहतियात इस टाइम का सबसे बड़ा तकाजा है. ये हमारी नीड है कि हम मास्क पहने, हम ग्लव्स पहने, हम एटीएम्स पे भी जाते हैं ग्लव्स पहन कर जाएं, हम सैनिटाइज करें, उन ग्लव्स को भी हम साफ करके सैनिटाइज करके फेंकते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि ये भी हार्मफुल है, कि अगर हम अपने इन्फेक्टेड जो ग्लव्स हैं उनको हमें अगर सस्पेक्ट भी करें कि इन्फेक्शन हो सकता है और हम उसे वैसे ही फेंक दें. तो हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी बहुत ज्यादा है, क्योंकि हर एक इंडिविजुअल अपनी केयरलेसनेस से हजारों लोगों को बीमार कर सकता है. तो इसके लिए आपको बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पैनिक होना पड़ रहा है अगर, तो ये कोई गलत बात नहीं है. लेकिन ये कि आप ऐसे ना करें कि आपकी लाइफ में
कोई चीज जो है वो मेंटेन ना हो सके और आप कुछ प्रोडक्टिव ना हो सके, ये इस एस्पेक्ट से मैं डिसएग्री करूंगी। किसी भी इंसान का प्रोडक्टिव या नॉन प्रोडक्टिव होना ये उसके अपने ऊपर डिपेंड करता है कि वो अपनी लाइफ को लेकर क्या करना चाहते हैं। जैसे मैंने पीछे कुछ स्टूडेंट्स की बात की कि लोगों ने समझ लिया शायद छुट्टियां हैं और अब हमने कुछ नहीं करना और हम कोई 2-1 महीना छुट्टियां गुजारेंगे समर वेकेशन और फिर हम पढ़ेंगे, तो ये बेसिकली प्लानिंग गलत है ना। क्योंकि प्रोडक्टिविटी तो ये है कि आपको जो टाइम मिला है उसमें, अगर आपके पास स्टडीज नहीं भी हैं, अगर आपके यूनिवर्सिटी से स्कूल से आपको समर वेकेशंस भी अनाउंस हो गई हैं, आपकी वो सारी हॉबीज, वो सारे एम्स, आपके वो सारे ड्रीम्स जिसके लिए आप शिकायत करते रहे हैं कि कभी टाइम नहीं मिला, आप वो सब करें। मेरे घर में मेरी बेटी है, उसने इतनी पेंटिंग्स बनाई हैं जो कि मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि वो इतने थोड़े से टाइम में बनाएगी, क्योंकि उसको टाइम नहीं मिलता था जब वो स्कूल जाती थी, तो हर घर के हर कमरे में उसके ना पेंटिंग के ना वो बोर्ड्स पड़े हुए, तो वो अपना टाइम यूज कर रही है, जागती भी रहती है तो पेंट्स करती पेंटिंग करती रहती है। तो हर बंदे का कोई पैशन होता है, उसका कोई एम्बिशन होता है। जैसे मैं डॉक्टर आसिक को देखती थी, इनका यूट्यूब चैनल था, ये मार्शल आर्ट की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाते थे, मैं सोचती थी कि कभी मुझे भी टाइम मिलेगा तो मैं भी अपना YouTube चैनल बनाऊंगी और उसमें मैं अपनी वीडियोस अपलोड किया करूंगी। तो जैसे ही मुझे ये टाइम मिला मैंने फौरन अपना YouTube चैनल बना लिया और सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस उस पे डालनी शुरू कर दी। तो इट डिपेंड्स कि आप अपनी प्रोडक्टिविटी लेवल को कैसे मेंटेन करते हैं, कैसे इन्हांस करते हैं और कैसे रेगुलेट करते हैं, राइट? सो उसके लिए हर उस इंडिविजुअल को सोचना चाहिए जिसे लग रहा है कि उसके लिए कोविड-19 एक प्रोडक्टिव टाइम नहीं रहा। ठीक है, थैंक यू। Now I would like to invite Hamna Usman. Hamna Usman. Assalamu alaikum. My name is Hamna Usman and I belong from Psychology Department of Hazira University. My question is that ke aajkal coronavirus ki wajah se bahut zyada depression ho raha hai, so iska what can be the precautions and what can be the cures to overcome this situation? जी डॉक्टर साहब आपने, अच्छा मैंने सोचा कि डिप्रेशन की बात हो रही है तो ये तो आपके अलावा किसी को करनी ही नहीं चाहिए लेकिन मैं कुछ छोटी सी थोड़ी बहुत टिप्स दे देती हूँ। लेकिन मैं जेन्युइनली समझती हूँ कि आपका इतना काम है इस हवाले से कि डिप्रेशन के बारे में आप मुझसे ज्यादा तो डेफिनेटली आप ही का बनता बात करें। एक तो मैं आपको ये कहूंगी बेटा कि जब जाहिर है कि अनयूजुअल सिचुएशन है, एक एबनॉर्मल सिचुएशन है या ये एक न्यू नॉर्मल सिचुएशन है, तो हमें इसमें इसके साथ एडजस्ट करने के लिए अपनी लाइफ को एक नए सिरे से जो है वो समझ लो कि फिक्स करना पड़ेगा या अरेंज करना पड़ेगा। अब हमने वही बात के लेयर टाइम ले लिया और हमने अपनी एक्टिविटीज पॉजिटिव सारी छोड़ दी। पहले तो मैं ये कहूंगी कि आपको डिप्रेसिव थॉट्स से बचने के लिए, और हर एक समझता है मुझे डिप्रेशन हो गया, डिप्रेशन ऐसा नहीं है, इसका क्लिनिकल डायग्नोसिस इज अ डिफरेंट थिंग, लेकिन वो थोड़ी सी जो फीलिंग्स आती हैं सैडनेस की या लेथार्जी की या आप थोड़ा सा पॉजिटिव नहीं सोच पा रहे होते तो उसको भी हम डिप्रेशन कह देते हैं। वो स्ट्रेस या एंग्जायटी है हमारी, उसकी बिगिनिंग है, जो हम अगर ट्रीट नहीं करेंगे तो ऑफकोर्स एट सर्टेन टाइम इट विल लीड्स टुवर्ड्स डिप्रेशन। लेकिन मैं सबको ये कहूंगी कि सबसे पहले कि अपनी लाइफ में जो अभी मिसिंग है मोस्टली लोगों के, वो एक्सरसाइज करें, रेगुलरली एक्सरसाइज करें, घर के अंदर करें। अगर घर में लॉन या थोड़ी सी वॉक करने की जगह है तो थोड़ी सी वॉक कर लें, सिंपल वॉक कर लें। लेकिन अगर वो नहीं है तो घर के अंदर कमरे के अंदर एक्सरसाइज कर लें, वो आपके बॉडी के टेम्परेचर को काम करता है, आपके नर्वस सिस्टम को वो एक सूदिंग इफेक्ट देता है जब आप करते हो, फिर आपके एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं, आपका मूड उससे बूस्ट अप होता है और आपके इम्यून सिस्टम को ये बहुत बहुत ज्यादा बेहतर करता है। ठीक है, जब आपका इम्यून सिस्टम बेहतर होगा तो याद रखें कि डिप्रेशन हमेशा नीचे की तरफ जाएगा। तो पहले तो यंग लोगों के लिए तो फर्ज है कि वो एक्सरसाइज करें, और उसके कई वेज हैं, घरों के काम कर लें, छोटे छोटे पौधों को पानी दे दें, घर की सफाई कर लें, आजकल तो सर्वेंट्स नहीं है, मदर्स की हेल्प करें, फादर्स की हेल्प करें, कोई पौधे काट लें, कोई सब्जी काट लें, फिर कुछ पका लें, लाइक आप अपने आप को फिजिकली एंगेज करें किसी भी तरह से, तो उससे ये होगा। मतलब मेरे बेटे ने खाना बनाना सीखना शुरू किया, इज डूइंग ए लेवल्स और उसको अंडा भी बनाना नहीं आता था, तो उसको ये लगा कि अगर वो कहीं फॉरेन यूनिवर्सिटीज में कभी उसका कहीं अल्लाह ने चाहा और दाखिला हो गया
तो वहां जाएगा तो वो कैसे पकाएगा. तो उसने मुझे खुद कहा कि मैं चाहता हूँ कि मैं कुकिंग सीखूं. तो अब उसने डेली वो टी टाइम पे वो कोई स्नैक्स से बनाता है और वो हमें खिलाता है. तो कई दफा उसको कोई छींटे पड़ी ऑयल की, फिर उसको समझ आई एयर फ्रायर कैसे यूज करते हैं, हॉट फ्रायर डीप फ्रायर कैसे यूज करते हैं, मशीन्स को चलाना कैसे है. देयर इज सो मच लर्निंग इन लाइफ बेटा, जो कभी खत्म नहीं होती. फिर ये कि लड़कों के लिए तो मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छा है कि थोड़ी सी किक बॉक्सिंग कर लें घर में, क्योंकि मुझे लगता है कि ये उनके लिए बेस्ट है, क्योंकि लड़कों में इतनी एनर्जी होती है और वो घरों में शायद उस तरह से हमारे नॉर्म्स भी नहीं है कि लड़के काम करें, तो वो उस तरह से काम नहीं कर पाते इतना ज्यादा. तो वो अगर थोड़ी सी किक बॉक्सिंग कर लेंगे, फन टाइम भी हो जाएगा, गेम भी हो जाएगी, और डेफिनेटली इट्स वन ऑफ फिटनेस लेवल अपना मेंटेन रखेंगे तो बड़ा इफेक्टिव तरीका है कि डिप्रेशन से बाहर निकले. सेकेंड बात मैं ये कहूंगी बेटा, जी जी एक क्वेश्चन और है कि डिप्रेशन बेसिकली किस चीज से ज्यादा रिलेट करता है? डज इट रिलेट्स टू द पीपल वी आर अटैच्ड टू और द एनवायरनमेंट वी आर लिविंग इन? मेरी जो अगली आपको स्ट्रेटेजी बताने लगी थी ना, वो उसमें आपके इस सवाल का आंसर भी है. आपकी जो जनरेशन है ना यंग बच्चों की, दे रियली नीड टू डू वन थिंग, दैट दे नीड टू कट बैक फ्रॉम सोशल मीडिया टाइम. क्योंकि जितना ज्यादा डिप्रेशन सोशल मीडिया दे रहा है ना इस वक्त यंग जनरेशन को, ये रिसर्च ने प्रूव किया है कि ये हमारी सेल्फ स्टीम को लो कर रहा है और हमें डिप्रेशन को कॉज कर रहा है, क्योंकि इतना एक्सेसिव यूज है कि वो एडिक्शन की तरफ चला गया. और आप देखिए कि नए जो हमारे डीएसएम के नए वर्जन में बाकायदा तौर पर एडिक्शन की बात हुई हुई है, गेमिंग एडिक्शन की, सोशल मीडिया एडिक्शन की, क्योंकि आप इतना ज्यादा वर्चुअल मीडिया से कनेक्ट कर जाते हैं कि रियल लाइफ आपकी जो फैमिली है, फ्रेंड्स हैं, आपके कोवर्कर्स हैं, आपके जो भी जेन्युइनली आपके सपोर्टर्स हैं या सोशल सपोर्ट सिस्टम है, वो खत्म हो जाते हैं. और अब टोटली जो है वो अपनी हैप्पीनेस जो है वो अपनी वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर डिलीट कर रहे होते हैं. मैंने अभी कुछ ऐसे लोगों से बात की जिनको जिनका पूरा टाइम मीडिया पे गुजर रहा था, इसी तरह सोशल मीडिया पे, और मैंने उनसे पूछा कि आपको सबसे ज्यादा क्या चीज तंग करती है. तो उन्होंने कहा जब हम इंस्टा पे कोई पोस्ट लगाते हैं और हमें काफी देर तक अपनी पसंद के लोगों से रिप्लाई या कॉमेंट या लाइक नहीं आता, तो वी रियली फील बैड एंड डिजेक्टेड. मैंने उसको कहा बेटा आज रात को तुमने ये सोशल ऐप डिलीट करके सोनी है और 3 दिन के बाद तुमने मुझे बताना है कि तुम्हें रिजेक्शन या डिजेक्शन की फीलिंग उन 3 दिनों में कितनी दफा हुई. बिलीव मी, वाकई ये वर्क करता है. और आप इसे ट्राई करके देखें, जो लोग समझते हैं कि सर्टेन चीजें सोशल मीडिया से उनको डिप्रेस कर रही हैं, अगर वो अपनी लाइफ से उनको निकाल देते हैं, दे रियली फील गुड. कुछ वेबसाइट्स ऐसी हैं जो आपको ब्लॉक कर देनी चाहिए, जो जो आपको पता है कि आप अननेसेसरी देख रहे हैं और वो आपको कुछ भी फ्रूटफुल नहीं दे रही. ठीक है, सोशल मीडिया पे हमेशा एक पर्पस की तरह की वजह से जाएं. हम सोशल मीडिया पे फेसबुक लाइव पे बैठे हैं, वी हैव अ पर्पस इन माई माइंड, डॉक्टर साहब हैज अ पर्पस इन माई माइंड, आपके डायरेक्टर साहब हैं, इतने बिजी आदमी हैं, उनका एक पर्पस है अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए बैठे हैं. अगर हम 2 घंटे भी बैठेंगे ना बेटा, इट्स वर्थ वाइल कि हम यहाँ बैठ कर बात करें. डॉक्टर आसिर अगर अपने 2 घंटे यहाँ दे रहे हैं, दिस इज रियली समथिंग गुड कि वो एक कम्युनिटी को सर्व करें यहाँ बैठ के, बच्चों के माइंड को एड्रेस करें. अदरवाइज हमारे पास और बहुत सारे काम है हम करें, लेकिन सोशल मीडिया का इफेक्टिव यूज, बिल्कुल पर्टिनेंट यूज, बहुत अच्छा है, बहुत जरूरी है. मैं कभी सोशल मीडिया को कंडेम नहीं करती, लेकिन उसके मैं यूज के ऊपर जरूर बात करती हूँ. फिर बेटा मैं एक चीज कहूंगी, हमारी यंग जनरेशन जो है उसका स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप्स बिल्ड करने की तरफ, जो लॉन्ग टाइम हम कहते हैं ना टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं कि इसके 4 क्वाड्रेंट्स हैं, इसमें लास्ट जो है वो है कि आप रिलेशनशिप मेंटेन करें, उसके ऊपर तो हमारे बच्चे अब सोचते ही नहीं है कि आप जो रिलेशनशिप्स बना रहे हैं उसमें आप अपना कितना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, उस पर अपनी कितनी एनर्जी दे रहे हैं, चाहे वो रिलेशनशिप आपके पेरेंट्स का है, आपके सिबलिंग्स का है. हमारी बेस्ट फ्रेंड हमारी कोई कनाडा में रहने वाली सहेली होती है, हमारे घर में रहने वाली बहन नहीं होती है मोस्ट केसेस में. ठीक है, इवन लाइक मेरे पास अभी एक बच्ची आई, उसकी जो बेस्ट फ्रेंड थी वो नीदरलैंड में रहती थी और वो ट्रांसजेंडर थी, राइट? और उसके अपने घर में जो बहन भाई थे उनको उसके इश्यूज के बारे में कुछ नहीं पता था. तो बात यह है कि रियली वी नीड टू थिंक एट व्हाट वी आर चूजिंग फॉर आवर सेल्फ, और अपने रिलेशनशिप्स पे काम करें. और हमारी जो डेली चॉइसेस है ना कि हमें खुशी क्या चीज दे रही है, ये मतलब मैं रियल टाइम बातें कर रही हूँ बच्चों, ये कोई वो थेरेपी नहीं है, कि हमें अपनी ना चॉइसेस को भी चूज करने की जरूरत है. हम बहुत जल्दी क्विकली ना डिसाइसिव हो जाते हैं, अच्छा ये चीज अच्छी लगी ये डाल लो, रेडिट अच्छा लगा इसे इंस्टॉल कर लो, अच्छा फलानी सोशल ऐप अच्छी है इसे भी कर लो. इन द एंड हमारा फोन भर जाता है 25 तरह की एप्स के साथ, जिनको देखने, क्लीन करने और उसको रिस्पॉन्ड करने में हमारे दिन का एक बहुत बड़ा वक्त जाया हो जाता है. तो मैं ये कहूंगी, इवन फेसबुक में मैंने देखा कि
मॉम्स ग्रुप बने होते हैं. मैं तो अब अपनी एज के हवाले से बात करूंगी. जैसे मॉम्स ग्रुप में मैंने भी ज्वाइन किया एक, मैंने देखा एक और का नोटिफिकेशन आ गया, मैंने वो भी ज्वाइन कर लिया. एक तीसरे का आ गया, मैंने वो भी ज्वाइन कर लिया. फिर मैंने देखा कि एक ही क्वेश्चन, एक ही टॉक उन तीनों ग्रुप्स में वही लोग बार बार कर रहे हैं और ऑलमोस्ट वही लोग हैं जो उन सब ग्रुप्स में और सब में आंसर कर रहे हैं. तो मैंने सोचा कि आमना व्हाट आर यू डूइंग, तुम अपना टाइम किस चीज में जाया कर रही हो. मैंने जल्दी से उसमें से चूज किया कि कौन से वाले ग्रुप सबसे मुझे बेहतर लग रहे हैं एंड आई स्टिक माई सेल्फ टू वन जो मुझे लगा कि अवेयरनेस के हवाले से बेहतर बात करता है और उसमें कुछ पढ़े लिखे लोग हैं और मेरे लाइक माइंडेड लोग हैं. बाकी के दो से मैंने अपने आप को जल्दी से जो है वो डिलीट कर दिया. मैंने कहा ये तो बहुत बड़ा टाइम वेस्टर है, मैं तो सारा दिन इसके नोटिफिकेशंस देखती रहूंगी तो मैं बाकी का काम कब करूंगी. तो आई एम श्योर ये मेरी एक मतलब एक आउट ऑफ द वे आपको शायद एग्जांपल लगेगी, लेकिन हम लोग ये कर रहे होते हैं तो हमें भी रिव्यू करने की जरूरत है और ये चीजें डेफिनेटली फिर हमारे स्ट्रेस को रिड्यूस करती हैं. हम बेहतर मैनेज कर सकते हैं अपनी लाइफ के होने वाली जो चीजें हैं और वो भी डेफिनेटली हमें बचाती हैं, डिप्रेशन से भी हमें बचाती हैं क्योंकि हम ओवर कमिट कर रहे होते हैं और कोई टाइम नहीं बचता हमारे पास कोई जिसको हम कहते हैं कि माइंडफुलनेस करें या मेडिटेट करें. बस ऑल द टाइम वही क्लिक किया, देखा, डिलीट किया, मोबाइल में से चीजें निकालते रहे. तो दैट इज गोइंग टू मच. तो आई थिंक वी रियली नीड टू वर्क ऑन दीज थिंग्स. ये छोटी छोटी सी शायद बातें हैं लेकिन यंग बच्चों को मे बी ये हेल्प करें. और अपनी नींद का बहुत ख्याल रखें क्योंकि शायद हमने इस पर पहले बात नहीं की, जो आपका स्लीप साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है ना पूरा, वो भी आपके बॉडी के हार्मोन लेवल्स को डिस्टर्ब कर देता है. इवन जब आप देखें रिसर्च ये प्रूव करती है बहुत ज्यादा कम सोने से भी आप वेट गेन करते हैं और ज्यादा सोने से भी आप वेट गेन करते हैं. तो बैलेंस बहुत जरूरी है क्योंकि वो हारमोन आपको खुश या नाखुश भी कर रहे हैं साथ. स्टूडेंट ऑफ साइकोलॉजी डिपार्टमेंट. एक्चुअली माई क्वेश्चन इज अबाउट सोशल एंजाइटी. I have some of my friends which are suffer from this disorder and they too much uncomfortable in public. So I just want to help them. Please guide me how do I treat them, how do I help them. अच्छा बेटा एक बात पहले मैं सिर्फ क्वेश्चन की वजाहत कर लूँ फिर डॉक्टर साहब भी इसका जवाब दे सकते हैं बेहतर. सोशल एंजाइटी में दो मेन चीजें आती हैं, एक सोशल इंटरेक्शन है जो आपको लोगों से मिलने जुलने से होता है और एक है कि आपको परफॉर्मेंस एंजाइटी होती है कि आप कोई काम करना चाह रहे होते हैं, कोई पब्लिक स्पीकिंग करना चाह रहे होते हैं तो उसमें आपको एंजाइटी फेस करना पड़ रही होती है. तो आप किस हवाले से पूछ रहे हो? सिर्फ सोशल एंजाइटी नहीं, आप जब एग्जाम आता है तो एग्जाम से पहले भी कुछ लोग जो है बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं. सो दैट वुडंट फॉल अंडर सोशल एंजाइटी पर से. लेकिन लेकिन एक बात है कि हाँ अगर आपने क्लास में प्रेजेंटेशन करनी है तो आपको वो वाली एंग्जाइटी जो है जो एग्जाम से पहले होती है उस तरह की एंग्जाइटी एक्सपीरियंस नहीं करते हैं. सो यस लेट्स बी वेरी क्लियर. जैसे डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा किया कि उन्होंने इसको डेफिनेशन जो है ना आपको करने पर मजबूर किया. दूसरी बात यह है कि डू नॉट कंसिडर जस्ट बिकॉज यू आर अ साइकोलॉजी स्टूडेंट प्लीज डू नॉट ट्राई टू ट्रीट. ये जो है ना कि प्रेशर लोगों का कि जी आप साइकोलॉजी स्टूडेंट हैं तो आप मुझे ठीक कर दें, आप ठीक नहीं कर सकते ना आपको करने की कोशिश करनी चाहिए. हाँ कुछ साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स हैं वो आप शेयर कर सकते हैं. मसलन परफॉर्मेंस जो है उसकी एंग्जाइटी के लिए मास्टरी के बगैर कोई इलाज नहीं. इफ आई वॉन्ट टू परफॉर्म आई बेटर परफॉर्म, आई बेटर लर्न हाउ टू परफॉर्म. And if I don't know, अगर मुझे देखे ना अगर प्रेजेंटेशन आ रही है और मैं तैयारी नहीं कर रहा तो एंग्जाइटी को आप भले ट्रीट करते रहे उसका क्या फायदा होगा मुझे. Exactly. जब तक वो कंटेंट में मास्टर नहीं करूंगा उसको प्रेजेंट
प्रेजेंट करने का तरीका मास्टर नहीं करूंगा, जिसके लिए दोनों चीजें जो है मुख्तलिफ स्किल्स हैं और दोनों को मुझे रिहर्स करना है, दोनों को मुझे प्रैक्टिस करना है, दोनों को मुझे, इसलिए अक्सर हम कहते हैं कि जहाँ परफॉर्मेंस एंग्जाइटी हो वहाँ हमें क्लाइंट को मास्टरी की तरफ लेके जाना चाहिए। इसलिए मुझे बड़ी अच्छी बात लगी कि जब डॉक्टर आमना ने मिसाल दी ना उस ड्राइवर की जो एक सिचुएशन में था, तो हालांकि आप देखें कि उनके सोल्यूशन में साइकोलॉजी का कोई प्रिंसिपल इन्वॉल्व नहीं था, उसमें यह था कि हाँ जी कौन सा ड्राइवर तुम्हें कितने बजे वहां पे लेके जा सकता है, कौन कौन सी सर्विसेज अवेलेबल होंगी, कौन से हॉस्पिटल में क्या चीज होगी। तो हमें अक्सर एज अ साइकोलॉजिस्ट वी नीड टू बिकम प्रॉब्लम सॉल्वर्स एंड वी नीड टू देयरफॉर नो अ लॉट ऑफ थिंग्स। इसलिए मैं कहता हूँ कि स्टडी स्किल्स जो है ना, अगर आप एक अच्छे साइकोलॉजिस्ट बनना चाह रहे हैं तो आपको स्टडी स्किल्स आनी चाहिए कि वो अपने आप स्टूडेंट्स को सिखा सके, जिनको परफॉर्मेंस एंग्जायटी को मास्टरी की तरफ लेके जाए। जी डॉक्टर साहब, यू वांटेड टू से नहीं इरहा, मैं एक चीज कहना चाह रही थी कि जैसे हम अब सोशल एंग्जायटी के हवाले से बात कर रहे हैं, अब आप एक स्टूडेंट हो, आपने क्वेश्चन जो है वो फेसबुक लाइव पे पूछना था साइकोलॉजिस्ट से, आपने इस क्वेश्चन को आई एम श्योर रियल टाइम में कहीं लिखा होगा और इसके बारे में सोचा होगा कि मैंने ये सवाल पूछना है जब मेरी टर्न आई, राइट? और उसके बाद आपने मे भी उसको लिखा और उसको दो दफा रीड किया और प्रैक्टिस की हो कि दिस इज हाउ आई एम गोइंग टू आस्क अ क्वेश्चन। तो जो डॉक्टर साहब बात कह रहे हैं ना कि जब तक 10,000 थेरेपिस्ट के साथ आप काम करते रहे, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना, तो अगर जैसे कोई डिबेटर है और उसने जाकर स्पीच देनी है किसी बहुत बड़े फोरम पे, वो मिरर के सामने खड़े होकर प्रैक्टिस नहीं करेगा ना, नहीं जो है वो हाई होगा और एंग्जाइटी कभी भी ओवरकम नहीं होगी। मैं ये समझती हूँ कि छोटी छोटी जो टिप्स होती हैं उसमें दो तीन बातें हैं कि एक तो ये कि जिस वक्त एंग्जाइटी की फीलिंग्स आए, डेफिनेटली आप साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स डीप ब्रीथिंग के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, तो डीप ब्रीथिंग प्रैक्टिस करनी चाहिए, हर रोज करनी चाहिए, स्पेशली किसी भी ऐसी परफॉर्मेंस से पहले जब आप कोई प्रेजेंटेशन या पब्लिक स्पीकिंग करने जा रहे हैं तब तो जरूरी करनी चाहिए। सेकेंडली ये कि अगर स्टूडेंट्स हैं जो कि प्रेजेंटेशन, क्लास प्रेजेंटेशन का लेवल है, यूनिवर्सिटी की प्रेजेंटेशन का लेवल है, थोड़ा सा आप एक्सपोजर हायरार्की अपनी बना लें। पहले आप घर में उसको उसका टाइम देखें, उसे परफॉर्म करके देखें कि कैसा लग रहा है, कहीं मैं अटक तो नहीं रहा या मुश्किल तो नहीं हो रही मिरर के सामने, फिर अपने घर के लोगों के सामने करके देख लें, फिर कुछ क्लोज फ्रेंड्स के सामने करके देखें उस टास्क की थोड़ी सी प्रैक्टिस, और फिर फाइनल फोरम पे करके देखें। तो उससे ये होगा कि थोड़ा सा एक आपका रैशनल आउटलुक बन जाएगा कि अच्छा मेरी ये एरियाज वीक हैं और ये एरियाज मेरे स्ट्रांग हैं और मुझे इन पर काम करने की जरूरत है। अदरवाइज अगर आपको फुल फ्लेज सोशल एंग्जाइटी डिसऑर्डर है, ऑफ कोर्स यू नीड अ थेरेपिस्ट फॉर दैट, उसके लिए फिर वेरियस टेक्निक्स यूज होती हैं, लेकिन जनरल लेवल पर अगर एंग्जाइटी को डील करना है तो ये दो तीन जो टिप्स हैं ये काफी हेल्पफुल साबित हो सकती हैं। थैंक यू मैम। टुडे वी हैव डिस्कस्ड मेंटल हेल्थ इश्यूज पीपल आर एक्सपीरियंसिंग एंड हाउ टू कोप विद दिस सिचुएशंस। वी नीड टू अडॉप्ट healthy lifestyle and need to engage in healthy activities. If you have got concern about your mental health, then talk to your doctor or talk to your loved ones. It is important to help others who are experiencing mental health problems. Now, I would like to thank all of you. Thank you so much, Dr. Asir, Dr. Amna, Dr. Khalid Pervez and Dr. Lubna Shakir. Thank you so much for being with us. Thank you so much for your time. Take care of yourself. Stay safe. Stay healthy. Thank you. Thank you.